makes a man healthy, wealthy, and wise. With this thought, I would like to wish a very auspicious morning to all faculty members, students, and our very special guest, Mr. Harsher Chavakar. He has completed his BTech in Electronics and Communication from KCC Institute of Technology and Management and is a pass out of 2019 batch. He's a keen researcher, writer, and has presented several papers at national and international conferences, including IEEE Explore, SCIE Journal, Offspringer, and Scopus Journal. Also, though out till now, he has worked with various companies like Everything RF, Go Photonics, Raptor Supplies, and Highlands. We welcome you with all our heartiest congratulations. Also, we would like to welcome you all to this amazing alumni talk series under the guidance of our academic dean, Dr. Neha Tyagi, and our associate dean students, welfare dean, Dr. Keshav, Dean Keshav sir. Now I would like to Navesh sir to please take over. Okay, very much thank you, Sakshi. So first of all, very good morning to all of you, and I would like to thank you to Ms. Dr. Neha Tyagi ma'am, who is the Dean Academics, and the Mr. Keshav Jha, who is the Associate Dean Student Welfare, who has organized this session for our students to get an idea on views on today's topics from our alumni. So myself, Mr. Navesh Kumar, as an assistant professor working at KCC ITM and at Greater Noida. So I would also like to welcome to all departments and as well as our faculty members of various departments, and also I welcome to the students from different branches and years. So as we know that today's topic is what is the importance of research at undergraduate level. So we all know that what are the importance and perspective views of research in various fields according to your relevant specified areas. Because if the researcher or scientist is stopped research, then there will be no inventions or no discoveries. So there is a famous quote had said me, no research without action, and there will be no inventions. So once Neil Armstrong also had said, research is creating a new knowledge. So our main motto is for this webinar to share the experience and views from the alumni, which is very helpful for the students. So I welcome a very warm welcome to Mr. Harsher Srivastava, who is currently working in USA-based company as a technical writer at Highland. So he also get awarded at International Scientist Award as an Emerging Scientist of 2020. He secured a top rank 300 in AQT University. He also presented a several national paper and international conference and many more. So he is one of the brightest students of the KCC Institute of Technology and Management, who came here to give a very brightful ideas and very innovative ideas to our students that how we are very helpful to the in the research at undergraduate level. So I welcome Mr. Harsher Srivastava now here. Thank you so much. Oh. All right, so shall I start with the presentation? Hello, am I audible? Yes, sir. Okay, all right. Yeah, you're audible. All right, I'll share my screen. Okay. Just a minute. Can I continue this with you? All right. So is my screen visible to you all? Yes, sir. All right. So firstly, thank you so much for having me here. It's an absolute pleasure to be here, to be in front of you all, and to share my experience with you all.
Before starting with the PPT, I'd like to quote a few things. I want you guys to be highly interactive because I want you to take as much as you could. B, I'll be communicating in both the languages, English as well as in Hindi, so that everyone could understand. Fine. So few more things which I'd like to quote. So when I was in college, I started my journey of writing papers in my second year. So just a second. I think. Okay. So I started my journey from second year, and till then I have around 8+ papers under my name. So I am here to share my experience, my journey which I have traveled since second year till now. It's been around 4 to 5 years, and it would be very, very helpful for me if you ask as many questions as you could, because when I was in college, we don't used to have such kind of webinars. We have teachers which helped us throughout the journey, which guided me, but we don't have any seniors who could share his or her experience with us. So we don't know about their ups and downs, about their weaknesses, how they started, how they ended, anything. So make the best out of it. Ask as many questions as you could. And yeah, so let's just start without wasting any more of your time. So today's topic is importance of publishing research papers in undergraduate. In your case, it's BTech. So sabse pehle I'd like to tell something about myself, taki aapko lage ki theek hai, koi aisa waisa banda nahi hai jo aapko samjha raha hai. So I completed my BTech in electronics from KCC Institute, Greater Noida, in the year 2019. I have presented several papers at national and international conferences. My papers have got published in Scopus Index Journal, IEEE Explore, national international conference proceedings. Many of my papers have also got published in SCIE Index Journal. I've also been awarded as the International Emerging Scientist for the year 2020 by VD Good Technology Factory. I have also scored a rank in top 300 in AKTU. I am an active reviewer of Wireless Personal Communication Journal, which is again an HCIE Index Journal of Springer. My key area of interest include antenna, and my most of paper are from antenna domain. And I am working as a full-time employee at Hylands, which is a US-based company. It's a civil engineering software company. And I've also been working as a freelance writer at World Electronics. The company is in Pennsylvania, USA, where my role is to write a blog post each month on a technical part of the PCB manufacturing process. All right. So these are the topics which we'll be covering in this webinar, starting with the very basic, the building block. What is research? What is research? Se hum start karenge. Uske baad we'll move to what is research paper. इम्पॉर्टेंस, क्या फ़ायदा होगा हमें रिसर्च पेपर पब्लिश करके? कुछ तो फ़ायदा होना चाहिए, तभी हम लोग यहाँ पर सारे हैं. व्हाट प्रोसेस आर इन्वॉल्व्ड इन पब्लिशिंग अ रिसर्च पेपर. पेपर लिखना एक अलग चीज़ होती है, उसको पब्लिश कराना एक अलग चीज़ होती है. सो वील बी कवरिंग बोथ दीज एस्पेक्ट्स. कहाँ पब्लिश कराना चाहिए? जर्नल में कराना चाहिए, कॉन्फ्रेंस में कराना चाहिए. ये चीज़ें भी कवर होंगी आगे. What is indexing? Indexing, आप लोग को अभी शायद नहीं पता होगा. Don't worry, I'll be covering that as well. Journals paid भी होते हैं, unpaid भी होते हैं. किस में जाना चाहिए? Paid में जाना चाहिए, unpaid में, everything. And what is plagiarism? So I'll be covering each and everything with you all.
Firstly, let's start with what is research. So can anybody tell me what a single word for research? Anybody? Any single word for research, or what is meant by what is that first word which came into your mind after hearing this word research? Anyone? Exploring knowledge. Okay, very good. Anybody else? That's a creation of knowledge. Sorry, what? Creation of knowledge. Okay, partially correct. Fine. Modifications. Okay. Partially correct again. Investigation. Brief investigation of some material. Yes, superb. All right. So research, let's divide this word. Re and search. Search is to look for something. Re is again. दोबारा से वही चीज ढूंढना until you become certain. तब तक सर्च करना है जब तक आप उस चीज को लेकर श्योर ना हो जाओ. सो दिस इज नोन एज रिसर्च. सो एज द डेफिनेशन इज गिवन, इंटेंसिव सर्च विद द पर्पस ऑफ बिकमिंग सर्टेन. सो दिस इज नोन एज रिसर्च. नाउ व्हाट इज रिसर्च पेपर? सो रिसर्च पेपर इज एन अमालगमेशन ऑफ वेरियस सबसेट्स. It includes research, of course. Research paper है तो research तो करनी पड़ेगी, right? Next is critical thinking. Can anybody tell me what is critical thinking? All right, I'll tell. Critical thinking is evaluating. Is to come to a conclusion after rigorous evaluation of something. तो किसी चीज के बारे में सोचना, विचार करना और फिर उसके बारे में उसकी जजमेंट निकालना is critical thinking, right? Then is source evaluation. Source evaluation मतलब अगर suppose you are searching something on Google, right? So you have various sources. तो हमको evaluate करना है which sources are credible. किनकी credibility है कि यहाँ पर information सही होंगी या यहाँ पर information सही नहीं होंगी. That is known as source evaluation. Then is organization. Organization is the most important part of research paper. कि how do you organize your paper? सबसे पहले abstract आएगा, उसके बाद introduction part आएगा, फिर literature survey होगा. So how do you organizing your work? How do you present your work to researchers? Then of course writing, obviously. Then is persistence. Persistence, कोई बता सकता है क्या होता है? Not giving up. Very good. Keeping it going. Not giving up. Yes, exactly. तो तब तक हमें उस चीज़ को लेकर लगे रहना है जब तक वो काम हमारा पूरा ना हो जाए. ये खाली रिसर्च पेपर के लिए ही नहीं होता, ये बाकी चीज़ों में भी वैलिड होता है. नेक्स्ट इज पेशेंस. पेशेंस प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. रिसर्च पेपर ऐसा नहीं है कि आज आपने लिखा और वो कल पब्लिश हो जाएगा. कुछ कुछ पे अगर आप अच्छे जर्नल्स में भेजोगे तो इट टेक्स वन ईयर टू गेट इट पब्लिश्ड. So patience is very important. And next is practice. The more you practice, the more you become expert. Practice in terms of writing, in terms of source evaluation, in terms of critical thinking, and also a little bit help from your teachers, from your guide, from your seniors, etc. So it's an amalgamation of various terms. So the definition could be any paper requiring the writer to research a particular topic is a research paper. It's not like an essay जहाँ पर आपने एक opinion दे दिया है. नहीं, it's based on purely on facts. Alright, we'll move forward. Now the most important thing जिसके लिए हम लोग यहाँ पर सब इकट्ठा हुए हैं, the importance of research paper, of course, especially in undergraduate level. So students, I must tell you, you need to came out of the crowd. You need to shine in order to prove your degree.
आप लोग को पता है हर साल कितने इंजीनियर्स निकल रहे हैं मार्केट में, एंड इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टू प्रूव योर सेल्फ, टू शाइन यू, टू शाइन आउट. एंड फॉर दैट रिसर्च पेपर प्लेज एन वेरी प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. सो लाइक आई सेड, अ हायर एजुकेशन डिग्री इन बी टेक, suppose we are considering BTech here, is not actually worth unless you acquired hands-on experience in your field of interest. So it could be electronics, it could be computer science, it could be mechanical. You must have hands-on experience in a particular area so that you can gain, obviously you can get a good job. This is one of the reasons that an entire semester is devoted to a project or internship during the semester. So when I was in college, only one internship was compulsory for me. Shayad aapko, aap log ke liye teen internship compulsory hai. And the reason is to gain industrial knowledge, taki aap apne branch ke kisi ek particular field mein ek expertise le le. So that it could help you in getting a good job. Also, if I talk about project, final year is entirely based on project. We have minor projects, major projects. So if you are, agar aap wo project khud se kar rahe hain, kahin aur se nahi banwa rahe hain, so it's a very good opportunity to gain knowledge, to be an expert in that field, jisko aap apne resume mein bhi add kar sakte hain, and you can get a very good job. And there is, like I tell you, there is nothing better than a published research paper to prove your knowledge, to prove your experience and skills in that particular area. So let's discuss in detail the importance of publishing paper in BTech. I'll be sharing 5 reasons why you need to publish research paper in your BTech. So starting with the very first is the it helps in enrolling for higher education at reputed institutes. So each institute and university has a separate entrance eligibility criteria, right? If you're going for M.Tech, if you're going for MS, MS ke liye hum next slide mein cover karte hain. Let's discuss about M.Tech. So they have their many university have their certain criteria. Kuch gate ke through entry lete hain, kuch apne exams conduct karwate hain. Many university consider a candidate's application into a master's degree or a PhD degree if they have publications in well-known journals to prove their knowledge, to prove their hands-on experience in that particular field. So अगर गेट का एग्ज़ाम दिया है बीटेक के बाद, तो गेट तो बहुत लोगों ने दिया है, बहुत लोगों ने गेट क्लियर करा है, तो उन सब में से अगर आपको अलग शाइन करना है, इफ़ यू हैव पेपर्स अंडर योर नेम इन दैट पर्टिकुलर फील्ड, सो यू कैन ईजिली गेट एडमिशन इन रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट. लाइक बहुत लोगों का सपना होता है कि IIT में जाना है, NITs में जाना है, बीटेक में नहीं हो पाता है, तो इफ़ यू रियली वॉन्ट टू गो फॉर M.Tech और PhD, यू कैन गो फॉर. You just have to have papers under your names and prepare for gate exam. All right. Next is it helps in enrolling for higher education in abroad. So while enrolling for higher education in abroad, the university will definitely check all the projects which you have done during your BTech, right? Having a strong research profile and publication in leading journals will increase your chance to get scholarships program and to get admission. So I have a very good example in this. So there was this junior of mine in KCC. So he did his project under me, and that paper has got published in SCIE Index Journal of Springer. Uski wajah se he has got admission in MS in Canada. And he has also got scholarship. So agar aapko foreign jana hai for studies, for MS, for PhD, anything. So if you have papers, they will definitely check for papers. Baki criteria to hote hi hain, IELTS, JRFs. But agar papers hain aapke paas, to aapko achhi scholarship mil sakti hai. All right. So next is, it also helps in applying for a career in research. So if in future
if you wish to pursue a career in research, right? You will be required to showcase your abilities in advance. ऐसा नहीं है कि आपने बीटेक की डिग्री ले ली और आप किसी एमएनसी में चले गए हैं आरएनडी डिपार्टमेंट में और आपको वहाँ जॉब मिल जाएगी. नहीं, यू नीड टू रिक्वायर योर यू नीड टू शोकेस योर स्किल्स. यस, सो यू नीड टू शोकेस योर स्किल्स, योर एबिलिटीज, द वर्क दैट यू हैव डन एंड द स्किल्स दैट यू क्लेम can only be proved by documentation like research papers. So like I have research paper under my name. I have done various papers in the profile of antennas. So I could go for MNCs. I could go in the R&D department of antennas. I can go in a good company, which is antenna based company. So I can go for that. So if you are research oriented, so you can definitely go, you should have research paper under your name. All right. So it also helps in applying for JRF's position. So this is very important. BTech ke baad kisi kisi ko man karta hai teaching job mein jaane ka ya fir college mein jaakar kisi project pe kaam karne ka. So many government college and government aided college appoints JRF. JRF is Junior Research Fellow, based on their qualification. So if you are applying for the position just after qualifying your BTech with a certification of GATE as well, GATE, valid GATE scorecard hona chahiye, you can gain extra weightage by showing your research publication. So har saal IITs, NITs mein bahut sari JRFs ki position nikalti hai, stipend bhi acha hota hai, 25-30,000 stipend hota hai. So if you want to go for that, GATE qualify to hona hi chahiye. पर सपोज देर आर 5 स्टूडेंट्स, राइट, तो सबका गेट क्वालिफाइड है. किसी के 45 है, किसी के 35 है, किसी के 25 है, 25 तो नहीं, 25 क्लियर नहीं होगा, किसी के 55 है और किसी के 46 है. सपोज किसी के पास रिसर्च पेपर नहीं है, जिसके सबसे लोएस्ट हैं, जिसके पास 35 है, अगर उसके पास 2-3 पेपर्स हैं उस फील्ड के जिसमें उसे प्रोजेक्ट करना है, तो उसका सिलेक्शन बहुत आसानी से हो जाएगा, राइट. Alright, so it also helps in, next is, it also helps in scientific and technical writing. The more you read and write, the more you fluent you become. Ye sabko pata hai. You may be excellent in communication and you must have a very good control over your language, but technical writing is a totally different area. Technical writing is different than content writing. Scientific writing is different. Technical writing and scientific writing are same. Content writing is different. So if you want to go for technical writing, then research paper is a very good start. The way you present, the way you document your hard work and all the data you have collected is a very important criteria for journals. So publishing research papers will enhance your skills in scientific writing. So I am the biggest example in front of you guys. I am working with a US based company as a technical writer. I'm also working as a freelance technical writer for a US company. It's not a US based, it's a US company, which is in Pennsylvania. The company name is World Electronics. So based on my papers, I got these opportunities. Aur ek aur cheez bataunga main. I got my first job because of research paper. So when I was in college, we don't used to have much placements, especially for EC departments. There were placement going on for computer science department, but for EC there aren't any. So we all were looking out for jobs, and on LinkedIn and Indeed, I came across this profile, technical writing, which was very fascinating to me. मुझे लगा कि ये सुनके बहुत अच्छा लग रहा है, इसके बारे में सर्च करना चाहिए. जब सर्च करा तो पता चला कि ये बहुत अच्छी प्रोफाइल है और इसकी बहुत डिमांड है अभी मार्केट में. So I applied, I went for the interview. Sabse pehle he the interviewers saw my research paper, or without giving any kind of exams, without going through any kind of interview sessions, etc., I just get my first job, which was in Raptor Supplies. Uske baad bhi second job bhi I got my job because of research paper. So research paper plays a very important role in your life. ये एक ऐसा दोस्त है आपका जो कभी आपका साथ नहीं छोड़ेगा. ये specially if you belong to Tier 3 college,
जहाँ पर मल्टीनेशनल कंपनीज या फिर जो बड़े बड़े ब्रांड्स हैं वो नहीं आते हैं टाइप 3 कॉलेज में. इफ़ यू हैव रिसर्च पेपर अंडर योर नेम, इसका मतलब है कि आपको उस पर्टिकुलर फील्ड में एक्सपर्टीज है, तो आपके रास्ते और खुल जाते हैं टू गो टू क्रैक दोज इंटरव्यूज, टू क्रैक दोज कंपनीज. ऑल राइट. सो इन शॉर्ट, पब्लिशिंग योर फर्स्ट पब्लिशिंग रिसर्च पेपर इन लीडिंग जर्नल्स हाईलाइट योर CV, राइट. सो द अर्लियर यू बिगिन द मोर यू हैव टू ऑफर, जितनी जल्दी आप चालू करेंगे. आई स्टार्टेड माई जर्नी वेन आई वॉज इन सेकेंड ईयर, बाई द एंड ऑफ फाइनल ईयर आई हैड 3 पेपर्स अंडर माई नेम. इफ़ यू आर इन फर्स्ट ईयर, तो अगर आप अभी से हर एक साल एक एक पेपर करेंगे तो बाई द एंड ऑफ फोर्थ ईयर यू हैव 4 रिसर्च पेपर, विच इज़ वेरी गुड कंसिडरिंग अ बी टेक ग्रैड. तो दैट विल यू नो भीड़ में से अलग दिखाएगा आप लोगों को. So focus on building your resume, focus on building powerful resume, so that by the time when everybody is busy for placements and thinking about naukri lagegi nahi lagegi, you have the chance to get a job. All right. So I have covered almost every एडवांटेज इम्पॉर्टेंस ऑफ पब्लिशिंग रिसर्च पेपर. एक और एडवांटेज है वाइल गोइंग फॉर एन इंटरव्यू, ये एक टिप हो सकती है आप लोगों के लिए. इंटरव्यू में अगर हम जा रहे हैं तो इंटरव्यूअर्स एवरी टाइम द HR विल डेफिनेटली आस्क व्हाई डू वी हायर यू, हम आपको क्यों हायर करें, हमारा क्या फ़ायदा होगा आपको हायर करके, व्हाट आर योर स्ट्रेंथ्स, व्हाट आर योर वीकनेस. सो रिसर्च पेपर को आप एक टूल मान सकते हैं उस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए. हैविंग रिसर्च पेपर अंडर योर नेम कैन टेल एनीबडी दैट यू कैन हैंडल प्रेशर, ए. सेकंड इज यू कैन वर्क एंड यू आर अ मल्टीटास्कर. अब ये दोनों चीज़ कैसे होती है, बीटेक है, बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं हमारे पास, अराउंड 47 सब्जेक्ट्स होते हैं थ्रू आउट वन से फाइनल ईयर तक लेकर. एग्ज़ाम्स होते हैं, प्रोजेक्ट्स होते हैं, सेशनल्स, इंटरनल्स, प्री यूटीज, फंक्शंस होते हैं. उसके साथ साथ हमें रिसर्च पेपर पे भी काम करना है, और जो कि बहुत छोटी मोटी चीज़ नहीं है. इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम, इट टेक्स अ लॉट ऑफ एफर्ट. अगर आपके पास रिसर्च पेपर है तो ये दिखाता है कि आप मल्टीटास्क करो, आपने अपने सब्जेक्ट्स को तो संभाला ही है, साथ ही साथ आपने पेपर को भी संभाला है. ऑल्सो रिसर्च पेपर एक अपने आप में ही बहुत बड़ा प्रेशर लेने वाला काम है. जैसे मैंने बताया, इट्स नॉट अ सिंपल थिंग, बहुत रिसर्च करनी पड़ती है, लिखना पड़ता है बैठ कर, रातों में जगना पड़ता है. तो इट टेल्स द अदर पर्सन दैट यू कैन हैंडल प्रेशर, यू कैन वर्क अंडर प्रेशर. सो दीज टू वेरी कैरेक्टरिस्टिक्स are the most important one if you are going for an interview, so you will definitely get the job, right? So we have talked about the process, importance till now. Any doubts so far, anybody? I'm giving you 10-15 seconds. Anybody? Hello, sir. Yes. My question is. Firstly, don't call me sir. It's simple, Harshit. बहुत सीधा नाम है. Sir, मत बोलो. I'm sorry. Harshit, my question is that having a research paper and having. Sorry, I couldn't hear you. Could you please speak again? Am I audible now? Hello. Hello. Yes. Harshit, my question is having a research paper and having a patent, both are different things or same thing? No, patent is a totally different thing. Research paper is a totally different thing. So patent involves more dedication, more hard work. So I can, if I go by the levels, तो सबसे पहले यू कैन हैव रिसर्च पेपर एंड देन यू कैन हैव पेटेंट्स. तो अगर आपके पास पेटेंट है देन तो यू आर अ स्टार, तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है.
but these are two important things. Patents mein, patents have a specific format. Har country ka format vary karta hai patents likhne ka. Patents jaise research paper mein kya hota hai, aap ek आइडिया प्रपोज करते हैं, आप इवैल्यूएशन करते हैं कि अच्छा हाँ ये चीज़ हो सकती है, ये चीज़ कर सकते हैं. पेटेंट में यू हैव टू बी वेरी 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 श्योर. और शायद आई थिंक उसमें ऐसा भी होता है कि विद इन फ्यू ईयर्स यू नीड टू प्रूव दैट एज वेल, वरना वो पेटेंट कैंसिल हो जाता है. तो पेटेंट इज़ अ डिफरेंट थिंग, रिसर्च पेपर इज़ अ डिफरेंट थिंग. My second question is that अगर हमें अपने research skills को enhance करना है तो ये जरूरी है कि हमें आगे M.Tech या PhD pursue करनी चाहिए या बिल्कुल नहीं रास्ता है? नहीं, अगर मैं आपको अपना example लूँ, I am working as an active reviewer of Wireless Personal Communication Journal. It's a Springer journal, SCIE index journal. मेरे पास खाली B.Tech की degree है, but I have many papers under my name. So I review papers which are written by doctors, jin logon ne PhD kar rakhi hai, main unke paper bhi review karta hu. So degree don't judge your skills, don't judge your qualities. It's the sheer dedication, it's the hard work. To अगर आपको M.Tech में या PhD में नहीं जाना है, या फिर अगर आपको ऐसा लगता है कि अगर M.Tech PhD में जाएंगे तो ही रिसर्च बैकग्राउंड स्ट्रांग होगा, ऐसा नहीं है. आई एम वर्किंग एज अ राइटर, मैं साथ साथ रिसर्च पेपर पे भी ध्यान देता हूँ एंड आई हैव गुड अमाउंट ऑफ स्किल्स. तो इट इज़ नॉट कंपल्सरी दैट टू गेन रिसर्च स्किल्स यू नीड टू गो फॉर M.Tech और PhD और एनीथिंग ऑफ दैट सॉर्ट. बट हाँ, इफ यू रियली वॉन्टेड टू स्टडी मोर, if you wanted to stick to that particular field, to definitely aap ja sakte hain. But my inclination is more towards technical writing. I like sharing my technical knowledge with a wide number of audience, so that is why I haven't gone for masters or PhD. And my last question is that agar hame koi research paper publish karwana hai to ये इम्पोर्टेंट है कि हमें उस रिसर्च टेक्निकल जो भी हमने रिसर्च की है उसकी प्रैक्टिकल रीडिंग होनी जरूरी है? सी, इट डिपेंड्स. जो मैं आगे भी कवर करने वाला हूँ, पेपर्स कुड बी रिव्यू पेपर्स, पेपर कुड बी फुल फ्लेज्ड वर्क पेपर जहाँ पर आप लोग एक्चुअली कुछ सिमुलेट करते हैं या फिर कुछ डिवाइस क्रिएट करते हैं और फिर उसको डॉक्यूमेंट करते हैं. रिव्यू पेपर में ऐसा नहीं होता है. So it is not necessary to look for values or to look for the certainty. अगर आपके पास, अगर आप रिव्यू पेपर पब्लिश करा रहे हैं तो रिव्यू पेपर में जो पहले से काम हो रखा होता है आप उसको समराइज करके बताते हैं. तो उस केस में आपको खुद से कुछ वैल्यूज या कुछ कैलकुलेशन करने की नीड नहीं है. बट इफ़ यू आर गोइंग फॉर अ फुल फ्लेज्ड पेपर तो वहाँ पर इट डिपेंड्स. लाइक माइन वॉज सिमुलेशन, मेरा जो सॉफ्टवेयर था, मेरा काम होता था कि एंटीना को सिमुलेट करना इन अ सॉफ्टवेयर, HFSA सॉफ्टवेयर. तो उसमें हम लोग ग्राफ्स निकालते थे, गेन ग्राफ निकालते हैं, रिटर्न लॉस का ग्राफ निकालते हैं, उसमें वैल्यूज आती है, वो वैल्यूज इससे कम होने चाहिए, ज़्यादा होने चाहिए, तभी अच्छा एंटीना बना है. तो उन चीज़ों में इम्पॉर्टेंट होता है, बट इफ़ आई कंसिडर रिव्यू पेपर उसमें इम्पॉर्टेंट नहीं होता. Okay, Arshit, thank you very much. Okay, thank you so much for the questions. Let's move on to the process of publishing research paper. So publishing your first research paper, guys, can be very intimidating. There is so much to do and you don't know where to start from. But don't worry, I have made things easy for you all. I'll be telling you the process of publishing papers. What should you go for? Should you go for conference? Should you go for journals? And if journals, then paid journals or unpaid journals. And I'll be covering almost everything, not in details, but the overview. All right, so before we begin, did you guys know that publishing your research paper can typically take 3 months to 1 year? Yes, it's a pretty time-taking process. अगर बहुत अच्छे जर्नल में भेजना है तो इट यूजुअली टेक्स 1 ईयर. जो मेरा पेपर SCIE इंडेक्स जर्नल में पब्लिश हुआ है उसे कुछ 1 से 1.5 साल लग गया पब्लिश होने में. सो यस, सो विदाउट टेकिंग मच मोर टाइम, लेट्स स्टार्ट विद द फर्स्ट वन.
which is select your field of interest. So it is very important to know your interest. I would suggest you that stick to your field, stick to your branch. If you belong to electronics, stick to your branch. Go for embedded, go for robotics, go for antenna, go for anything, IoT, anything. If you are from computer science, go for cloud computing. Many fields are there. If you are in mechanical, go for that. So, इससे बहुत सारे फायदे होंगे. पहला तो ये कि आपका इसी बहाने जो फाइनल ईयर में प्रोजेक्ट्स कंपलसरी होते हैं वो हो जाएंगे. ठीक है, आपको अलग से प्रोजेक्ट पे मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है. आपका एक प्रोजेक्ट हो जाएगा, उसी का ही आपका पेपर बन जाएगा, उसी एरिया में आपको नॉलेज हो जाएगी और उसी की वजह से आपको जॉब लग जाएगी. तो एक चीज़ के कई फ़ायदे. तो सबसे पहले तो सिलेक्ट योर फील्ड ऑफ इंटरेस्ट, देन सिलेक्ट रिव्यू पेपर और रिसर्च पेपर. So these two are very different, right? So if I talk about review paper, so review paper is the one in which you take out a research problem and you look for possible researches that have already been done. You read all the papers and you compile everything in one. So if I take an example, my first international paper was a review paper. Us paper ka title tha Nanomedicines, an efficient approach towards cancer treatment. सो इसका मतलब ये है कि कैंसर की ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं वाया नैनो मेडिसिन. तो इट वॉज अ रिव्यू पेपर. उसमें क्या किया था, आई डाउनलोडेड 10 पेपर्स. उन 10 पेपर्स में मैंने देखा कि किस किस रिसर्चर ने क्या क्या काम करे हैं. उन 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 आइडियाज़ को मैंने फिर अपने पेपर में इवेलुएट करके पैराग्राफ्स में मैंशन करा और फिर वो पेपर पब्लिश हुआ. तो रिव्यू पेपर इज ऑल्सो अ वेरी गुड पेपर वेयर You just have to go through the researches that have already been carried out. आपको कुछ नया करने की नीड नहीं होती है. Then is research paper, जिसको हम work paper और it could also be taken as a full-fledged research paper where you basically follow through the whole process. जो भी मैंने आप process list करे हैं, you follow through the whole process of actually publishing a research paper or actually going doing the project that is going to be published as a research paper. So मैं आपको सारे steps बताऊँगा. So in order to go for that, you need to select a research problem, right? तो सपोज हमने रिसर्च फील्ड ले ली. सपोज इफ आई टेक माय एग्जांपल, इलेक्ट्रॉनिक्स मेरा डोमेन था, मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स का एक सब डोमेन ले लिया एंटेना. फिर मैंने सिलेक्ट कर लिया कि मेरे को फुल फ्लेज्ड पेपर में काम करना है. अब एंटीनास में तो बहुत सारी चीज़ें रहती है, अब उसमें से मुझे किस पे काम करना है. तो मैंने देखा कि माइक्रोसिफ पैच एंटेना इज़ अ वेरी गुड फील्ड टू वर्क ऑन. माइक्रोसिफ टाच एंटीना की दो डिसएडवांटेज रहती हैं कि उसका कम गेन होता है और कम बैंडविड्थ होती है. तो आई थॉट कि आई कैन गो फॉर दैट. मैं कुछ काम करूंगा जिससे मैं गेन और बैंडविड्थ दोनों एक साथ बढ़ाऊंगा. ऐसा ना हो कि एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी चीज़ कम हो रही है, दोनों एक साथ हम बढ़ाएंगे. तो वैसे ही यू कैन गो फॉर योर डोमेन. तो आई डोंट नो मच अबाउट कंप्यूटर साइंस और मैकेनिकल, बट यू कैन हैव अ डिस्कशन विद योर सीनियर्स, विद योर टीचर्स. वो बहुत अच्छा सोर्स रहते हैं बताने के लिए कि अच्छा हाँ ये फील्ड है, इसमें आप ऐसा कर सकते हो, यहाँ पर अभी रिसर्च चल रही हैं. तो आपको एक क्वेश्चन मिल जाएगा कि ठीक है मुझे इस चीज़ पर काम करना है, और उस चीज़ को आप फिर कैरी फॉरवर्ड लेके जाते हो. ऑल राइट, सो व्यवसाय, येस. सो सिलेक्ट अ रिसर्च प्रॉब्लम, देन रीड रिव्यू पेपर्स. सो गाइज, रिव्यू पेपर्स आर अ वेरी इंपॉर्टेंट सोर्स. लाइक आई हैव सेड, योर रिव्यू पेपर्स हैव ऑल द इंफॉर्मेशन. सो लाइक दीज आर द मोस्ट कॉमन अप्रोचेस, 1, 2, 3. दीज अप्रोचेस हैव ऑलरेडी बीन टेकन आउट बाय रिसर्चर्स, बाय ऑथर्स ऑल अराउंड द वर्ल्ड. सो यू फाइनली फाइंड आउट द मोस्ट कॉमन अप्रोचेस दैट हैव ऑलरेडी बीन डन. अब उनमें से आपको पता करना कि कौन सी बेस्ट सोर्स हो सकती है. तो जैसा मेरा पेपर था नैनो मेडिसिंस के ऊपर, तो अगर किसी को काम करना है उस फील्ड पर, तो अगर वो मेरा पेपर देखेगा तो उसको एक ही पेपर में सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगे कि नैनो मेडिसिंस के ऊपर कितना कितना काम हो चुका है पहले. तो बजाय सारे पेपर पढ़ने का, वो सिर्फ वो एक पेपर पढ़ेगा और उसको सारे इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी. तो आफ्टर सेलेक्टिंग द रिसर्च प्रॉब्लम, गो फॉर रिव्यू पेपर्स, राइट.
then comes the step which is find a better solution and compare with existing ones. ये आपको research paper से ही पता चल जाएगा कि कौन सा कौन सी अप्रोच सबसे अच्छी रहती है, कौन किसको हम हटा सकते हैं. आप खुद से भी कर सकते हो कि अच्छा मैं कुछ ऐसा करूं कि जैसे आई थॉट कि अगर मैं एंटीना में गैप डाल दूंगा तो दोनों चीज़ें हम एक साथ इंक्रीज कर सकते हैं. तो वैसे ही जब when you read review papers तो पता चलता है कि अच्छा ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं, ऐसा इसमें करा है, अगर मैं इस रिसर्चर से ये चीज़ लूँ दोनों को मिक्स करूँ तो क्या हो सकता है. तो इससे आपकी क्रिटिकल थिंकिंग बढ़ती है, इससे पता चलता है कि बेस्ट सॉल्यूशन क्या हो सकता है. राइट, नेक्स्ट इज टू फाइंड अ कॉन्फ्रेंस और अ जर्नल. सो पेपर लिख लिया हमने, पेपर हमने सब कुछ कर लिया, अब बात आती है जर्नल्स की कि कॉन्फ्रेंस में भेजना चाहिए या जर्नल्स में भेजना चाहिए. दिस आई विल बी कवरिंग इन डिटेल बट जस्ट टू गिव यू एन ओवरव्यू, जर्नल डिपेंड्स ऑन इम्पैक्ट फैक्टर, द हायर द बेटर, राइट. बट इम्पैक्ट फैक्टर इज रिलेटेड टू फील्ड्स. सो फॉर एग्जाम्पल इफ इन इलेक्ट्रॉनिक्स द IF ऑफ 4 वुड बी गुड, बट इन मेडिकल साइंस द IF ऑफ 5 वुडंट बी गुड, इट नीड्स टू बी एज हाई एज 10. तो इट डिपेंड्स ऑन द फील्ड. तो ऑलवेज गो फॉर ऑलवेज लुक फॉर जर्नल्स विच हैव गुड इम्पैक्ट फैक्टर्स. ये हम आगे भी कवर करने वाले हैं. सो नेक्स्ट इज एंड वन मोर इम्पॉर्टेंट टिप, लुक फॉर स्कोपस इंडेक्स जर्नल्स इन द बिगिनिंग. सो इंडेक्सिंग बहुत टाइप्स की रहती है, ISCI, ISE, ESI, स्कोपस, मैनी आर देयर, बट आई वुड प्रेफर यू गाइज टू स्टिक फॉर स्कोपस इंडेक्स जर्नल्स. दीज जर्नल्स होल्ड क्रेडिबिलिटी, देर आर मनी इंडेक्सिंग लाइक आई हैव टोल्ड यू, बट स्कोपस हैज़ क्रेडिबिलिटी. और स्कोपस से शुरुआत होगी तो आप लोग के लिए बेनिफिशियल रहेगा. नाउ द फाइनल इज सबमिट योर पेपर. तो नो, उससे पहले आता है कंप्लाई विद द फॉर्मैट. तो इसमें क्या होता है कि सपोज मुझे कॉन्फ्रेंस में पेपर भेजना है, वो कॉन्फ्रेंस IEEE ने ऑर्गेनाइज कराई है. सो IEEE हैज़ अ सेपरेट फॉर्मैट कि पेपर इसी फॉर्मेट में होना चाहिए. उनका टू कॉलम फॉर्मेट रहता है, एक सिंगल शीट होती है उसमें दो कॉलम चल रहे होते हैं. अगर मुझे स्प्रिंजर की कॉन्फ्रेंस में पेपर भेजना है तो उनका सिंगल कॉलम फॉर्मेट रहता है, उनकी इंडेंटेशन वगैरह सब अलग रहती है. अगर किसी जर्नल में भेजना है तो उसकी अलग फॉर्मेट रहता है. तो आई वुड सजेस्ट कि सबसे पहले जब आप पेपर पे काम करना चालू करो तो स्टिक टू सिंगल कॉलम फॉर्मेट, एक रफ ड्राफ्ट प्रिपेयर करो, उसके बाद लुक फॉर जर्नल्स, उसके बाद जर्नल सेलेक्ट करने के बाद उनका फॉर्मेट डाउनलोड करो और उस फॉर्मेट में अपने पेपर को सेट करो, राइट. देन सबमिट योर पेपर. फाइनल स्टेप इज सबमिट योर पेपर, बट इट इज़ नॉट एज ईजी. As soon as the reviewers review your paper, they might have some suggestions, they might have some changes. आपका पेपर रिजेक्ट भी हो सकता है, आपका पेपर एक्सेप्ट हो सकता है विद माइनर चेंजेस, विद मेजर चेंजेस, कम्प्लीटली रिजेक्ट भी हो सकता है और कम्प्लीटली सेलेक्ट भी हो सकता है, इट डिपेंड्स, राइट. सो इट्स अ लॉन्ग प्रोसेस. सो दिस वॉज जस्ट द ओवरव्यू, जस्ट टू गिव यू द बेसिक आइडिया ऑफ द स्टेप्स विच आर इन्वॉल्व इन पब्लिशिंग योर फर्स्ट रिसर्च पेपर. एंड आई थिंक दिस मच इन्फॉर्मेशन इज इनफ. सो ऑल राइट, लेट्स मूव ऑन टू फर्दर. शुड यू गो फॉर जर्नल और शुड यू गो फॉर कॉन्फ्रेंस? सो स्टूडेंट्स, इट डिपेंड्स ऑन वेरियस फैक्टर्स लाइक आई हैव टोल्ड यू बिफोर. सबसे पहले तो लेट्स टॉक अबाउट वॉट आर कॉन्फ्रेंस, वॉट आर जर्नल्स. So a conference could be taken as an event where researchers meet and share their ideas with each other. Usko hum bolte hain conference. Journals could be taken as a platform where you can publish your high quality papers. Journals papers are peer reviewed. They have more importance. They have higher credibility.
and they publish papers periodically. It could be monthly, it could be bi-monthly, it depends from journal to journal. महीने में एक बार publish कर सकते हैं, एक महीने में एक बार करते हैं, it depends. तो अगर आप लोगों को if you want to interact with researchers, conference could be a very good option for that. Conference, आप शुरुआत अपनी conference से कर सकते हैं. तो conference में क्या होता है, आप लोगों ने paper सबमिट करा है, कॉन्फ्रेंस होगी, वहाँ पर आप लोग जाओगे, देयर यू गेट द चांस टू डिलीवर योर पेपर, टू प्रेजेंट योर पेपर इन द मोस्ट एस्टीम गेस्ट. बहुत अच्छे गेस्ट आ रखे होते हैं वहाँ पर. IEEE की कॉन्फ्रेंस होती है, स्प्रिंजर की कॉन्फ्रेंस होती है, बाहर से गेस्ट आते हैं, उनके सामने आपको पेपर प्रेजेंट करने का चांस मिलता है, उससे आपको कॉन्फिडेंस मिलता है. प्लस पेपर तो आता ही आता है आपके अंडर, सर्टिफिकेट भी मिलता है, आपको अपने ही फील्ड के एरिया से बात करने का मौका मिलता है, आप आइडियाज शेयर करते हैं, आपको उससे पता चलता है कि अच्छा इन लोगों ने ये काम करा है, अब मैं नेक्स्ट टाइम ये कर सकता हूँ. तो कॉन्फ्रेंस कुड बी अ वेरी गुड स्टार्टअप, राइट. देन वन इज सिलेक्ट व्हाट सूट्स योर रिसर्च. तो अगर योर रिसर्च इज सपोज अगर आपकी रिसर्च थोड़ी कम लेवल की है, अगर बहुत अच्छा यूनिक काम नहीं है या फिर जर्नल लायक काम नहीं है, तो यू कैन गो फॉर कॉन्फ्रेंसेस. देन कम्स इन इज योर पेपर वर्क्ड टू गेट पब्लिश्ड इन अ जर्नल. ये दोनों चीज़ें आपस में इंटर रिलेटेड है कि जर्नल पेपर्स आर इलैबोरेटिव, आर ऑफ मोर इम्पॉर्टेंस, आर ऑफ हायर क्रेडिबिलिटी. तो अगर बहुत अच्छा काम होता है तो वो जर्नल में पब्लिश होगा, वो पीयर रिव्यूड होता है, जिन लोगों को उस एरिया में एक्सपर्टीज़ होती है वही वो पेपर्स चेक करते हैं और फिर आपको बताते हैं कि ये पेपर सिलेक्ट होगा या नहीं. तो अगर आपका काम बहुत अच्छा है तो यू कैन गो फॉर जर्नल्स. इफ़ यू थिंक कि नहीं अभी इसमें मैं और चीज़ें आगे कर सकता हूँ विद टाइम, तो यू कैन गो फॉर कॉन्फ्रेंस. ऑल्सो द थर्ड इज़ हाउ मच टाइम डू यू हैव. तो लाइक आई हैव टोल्ड यू, journal papers could take 1 year, it could also take 3 years, it depend if it is a paid journal or if it is an unpaid journal. Agar unpaid hota hai to 1 se 1.5 saal lag jata hai paper publish hone mein, agar paid hoga to 3 se 4 mahine mein paper publish ho jayega. Agar aapko usme nahi jana hai, agar aap chahte ho ki nahi mujhe unpaid mein hi publish karana hai, which is very good, unpaid mein hi karana chahiye, aur agar aapke paas time bahut kam hai to you can go for conference. कॉन्फ्रेंस में कॉन्फ्रेंस डजन टेक मोर टाइम्स. कॉन्फ्रेंस में आपका पेपर एक बार प्रेजेंट हो जाएगा तो फिर वो जल्दी IEEE एक्सप्लोर या फिर जिसने भी वो कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज कराई होती है वहाँ पर आ जाता है. सो दीज टू टिप्स विच यू शुड कीप इन माइंड, जर्नल पेपर्स वर्थ ट्वाइस एज मच एज कॉन्फ्रेंस पेपर्स. तो कॉन्फ्रेंस एक कॉन्फ्रेंस पेपर दो जो नहीं अगर आपके पास एक कॉन्फ्रेंस पेपर है तो उसकी वैल्यू उतनी नहीं होगी जितनी वैल्यू एक जर्नल पेपर की होगी. वैल्यू दोनों की ही है, आई एम जस्ट मेजरिंग दीज टू पेपर्स. अगर आपके पास जर्नल में भी पेपर है और अगर आपके पास कॉन्फ्रेंस में भी पेपर है तो जर्नल पेपर की थोड़ी ऊपर प्रायोरिटी रहेगी, कॉन्फ्रेंस पेपर की नीचे रहेगी. आप कॉलेज का एग्जांपल ले सकते हैं, IITs की IIT स्टूडेंट्स की जैसे अगर गूगल को आना है तो वो हमेशा IITs में ही जाएंगे, टायर वन कॉलेज में ही जाएंगे, वो कभी भी टायर थ्री कॉलेज में नहीं आएंगे. तो उनकी प्रेफरेंस हमेशा टायर वन कॉलेज में ही रहेगी. तो सिमिलरली जर्नल पेपर्स की थोड़ी प्रायोरिटी ऊपर रहती है, कॉन्फ्रेंस पेपर की थोड़ी नीचे रहती है. नेक्स्ट इज ऑलवेज गो फॉर अनपेड जर्नल्स इंस्टेड ऑफ गोइंग फॉर पेड जर्नल्स. तो इसको आप ऐसे समझो, इफ़ यू आर पेइंग समवन टू पब्लिश योर वर्क, इट इज़ नॉट गुड, राइट. आप अपना ही काम पब्लिश कराने के लिए पैसे दे रहे हो, विच इज़ नॉट गुड एट ऑल. ऑलवेज गो फॉर अनपेड जर्नल्स. अनपेड जर्नल्स में टाइम लगता है पर उसकी क्रेडिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है. पेड जर्नल्स में क्या होता है, उनके कुछ टाइम तक अगर शायद इंडेक्सिंग रहती है, कुछ सालों के बाद वो इंडेक्सिंग चली जाती है. पेड अनपेड जर्नल्स की क्रेडिबिलिटी हमेशा रहेगी, तो ऑलवेज गो फॉर अनपेड जर्नल्स, राइट. अब ये चीज़ें हम थोड़ा डिस्कस करेंगे डिटेल में फर्दर स्लाइड्स में. ये चीज़ थोड़ी डिफिकल्ट हो सकती है, मैं एग्जाम्पल लेकर आपको समझाऊँगा.
इंडेक्सिंग के बारे में। तो अगर हम सबसे पहले लेवल्स के बारे में बात करें, सबसे नीचे आता है नेशनल कॉन्फ्रेंस, उसके ऊपर आता है इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, और फिर उसके ऊपर आएगा जर्नल्स, राइट। नेशनल कॉन्फ्रेंस में क्या होता है कि कोई एक कॉलेज, सपोज इंडिया में, जैसे हमारे KCC में हुआ था, व्हेन आई वाज इन सेकंड ईयर, KCC ने एक नेशनल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज कराई थी, एंड उसकी जो प्रोसीडिंग्स थी वो KCC उस कॉन्फ्रेंस के नाम पे पब्लिश हुआ था, एक CD में पब्लिश हो जाता है वो, और फिर आप उसका उस अपने पेपर का प्रिंट आउट निकाल कर आप किसी को भी दिखा सकते हो, राइट। नेक्स्ट आता है इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, उससे ऊपर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज कराते हैं IEEE, स्प्रिंजर, या फिर कोई भी स्कोपस इंडेक्स्ड जर्नल्स, कोई भी ऑर्गेनाइज करा सकते हैं। इसमें क्या होता है कि वंस यू प्रेजेंट योर पेपर गेट्स पब्लिश्ड ईदर इन IEEE एक्सप्लोर। IEEE एक्सप्लोर क्या होता है? IEEE एक्सप्लोर एक डिजिटल लाइब्रेरी है। IEEE इज़ इंस्टीट्यूट ऑफ इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर। तो इन लोगों ने एक लाइब्रेरी बना रखी है गूगल पे, विच इज़ नोन एज IEEE एक्सप्लोर, जिसमें सारे पेपर्स हमको मिल जाते हैं जो भी IEEE एक्सप्लोर में पब्लिश होते हैं। तो अगर कोई कॉन्फ्रेंस IEEE एक्सप्लोर से एफिलिएटेड है, तो कॉन्फ्रेंस ख़त्म होने के बाद कुछ टाइम के बाद वो सारे पेपर IEEE एक्सप्लोर में पब्लिश हो जाएंगे। वैसे ही स्प्रिंजर कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करवाता है, तो वो स्प्रिंजर के अंदर बहुत सारे जर्नल्स रहते हैं, तो और उन जर्नल्स की बहुत सारी इंडेक्सिंग रहती है, तो वो उनमें से किसी एक जर्नल में पब्लिश हो जाएगा। उसके ऊपर आता है जर्नल्स। अब जर्नल्स में क्या होता है, इसको हम ऐसे समझेंगे कि दो भाई हैं, ठीक है, एक है वेब ऑफ साइंस, एक है एल्सवेयर। बहुत बहुत पुराने भाई हैं ये दोनों। वेब ऑफ साइंस के 3-4 बच्चे हैं, एक का नाम है SCI, एक का नाम है SCIE, एक का नाम है ESI, और भी होते हैं SSI, बहुत सारे होते हैं, पर हम इन तीन के बारे में पहले डिस्कस करते हैं। फिर जो दूसरा भाई है Elsevier, उसका खाली एक ही बच्चा है, वो है Scopus। अब क्या होता है, पहले तो मैं फुल फॉर्म बता दूं, SCI का मतलब है साइंस साइटेशन इंडेक्स, SCIE का मतलब है सेम साइंस साइटेशन इंडेक्स एक्सपैंडेड, एक्सपैंड किया गया है SCI को। ESCI का मतलब है इमर्जिंग, इमर्ज हो रहा है, अभी आ रहा है वो। तो ये डेटा बेस है, ठीक है। ऐसा हुआ था कि SCI आया सबसे पहले, तो सबसे पहले SCI निकला है। SCI का जब डेटा बेस भर गया एकदम, तो फिर SCIE आ गया, यानी कि एक्सपैंडेड वर्जन आ गया उसका, पेपर उसमें पब्लिश होने चालू हो गए। अब जैसे जैसे वो डेटा बेस भर रहा है, वैसे वैसे अब ESCI आ रहा है, इमर्जिंग साइंस साइटेशन इंडेक्स आ रहा है। तो ये तीन वेब ऑफ साइंस के बच्चे हो गए। फिर है Elsevier। Elsevier इज अ वेरी फेमस पब्लिशिंग हाउस, जर्नल पब्लिशिंग हाउस, आपको शायद पता होगा। Elsevier का एक बच्चा है Scopus। तो अब इसमें ऐसा होता है कि अगर इसी से ही ये दूसरा टेबल निकल रहा है, तो हर एक की इक्वल इम्पोर्टेंस है, राइट। तो सपोज इफ आई टेक माई एग्जाम्पल, अगर मैं सपोज एक ओनर हूँ, ठीक है, मैंने बहुत सारे स्कूल्स खोले हैं, मैंने कुछ 5 स्कूल खोले। एक स्कूल है CBSE एफिलिएटेड, एक स्कूल है UP बोर्ड एफिलिएटेड, एक है ICSE बोर्ड एफिलिएटेड, एक है कोई लोकल एफिलिएशन उसकी हो रखी है। तो बहुत सारे हमारे पास, मेरे पास 5 स्कूल है, सबकी अलग अलग एफिलिएशन है। वैसे ही जर्नल्स का भी होता है कि एक पब्लिशिंग हाउस है, पब्लिशिंग हाउस बहुत सारे होते हैं, स्प्रिंजर है, Elsevier है, IEEE है, विले है, टेलर फ्रांसिस है, बहुत सारे हैं। तो इनके अंडर बहुत सारे जर्नल्स रहते हैं, ठीक है। अब एक स्कूल तब तक इनकम्प्लीट होगा जब तक उसको किसी भी जगह से एफिलिएशन नहीं मिली होगी। अगर वो CBSE से एफिलिएटेड नहीं है, किसी भी बोर्ड से एफिलिएटेड नहीं है, तो वो स्कूल की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है। सिमिलरली अगर किसी जर्नल की कोई भी एफिलिएशन नहीं है, तो उस जर्नल की कोई इंपॉर्टेंस नहीं होगी। तो ऐसा होता है कि एक जर्नल है, सॉरी एक पब्लिशिंग हाउस है, उसके अंदर बहुत सारे जर्नल्स आ गए, और उन जर्नल्स की अलग अलग इंडेक्सिंग रहेगी। तो सपोज मैंने एग्जांपल लिया स्प्रिंजर पब्लिशिंग हाउस हो गया, स्प्रिंजर के अंदर ये 5 जर्नल्स आ गए, 1, 2, 3, 4, 5।
ऐसा हो सकता है कि इस जर्नल की जो पब्लिकेशन है ये हो गई स्कोपस इंडेक्स्ड, इसकी हो गई SCI इंडेक्स्ड, इसकी हो गई SCIE, इसकी हो गई SCI ESCI, इसकी हो गई कुछ लोकल इंडेक्सिंग, बहुत सारी अभी मार्केट में लोकल इंडेक्सिंग भी आ गई है, पर आई वुड प्रेफर डोंट गो फॉर दैट, उसकी कोई इंपॉर्टेंस नहीं रहती है, आप लोग आप हमेशा इन तीन इंडेक्सिंग पर ही फोकस रखना। एक पब्लिशिंग हाउस के अंदर बहुत सारे जर्नल्स आ सकते हैं और बहुत सारे जर्नल्स की अलग अलग इंडेक्सिंग हो सकती है, तो जब भी आप पेपर सबमिट कर रहे हैं ऑलवेज चेक द इंडेक्सिंग ऑफ दैट पर्टिकुलर जर्नल बिफोर सबमिटिंग योर पेपर विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। जैसा मैंने आपको बताया कि इंडेक्सिंग एक ऐसा पैरामीटर है जो कि वेरी करता है फील्ड टू फील्ड, इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए कुछ और होगा, मेडिकल के लिए कुछ और होगा, कंप्यूटर साइंस के लिए कुछ और होगा, तो आप उस पर्टिकुलर फील्ड के जर्नल्स की इंडेक्सिंग को कंपेयर कर सकते हैं और फिर देख सकते हैं किसकी इंडेक्सिंग अच्छी है। नेक्स्ट इज फाइंड जर्नल्स यूजिंग एब्स्ट्रैक्ट, तो इसमें क्या होता है जैसे ये जो पब्लिशिंग हाउस है स्प्रिंजर एल्सवेयर, इन लोग का एक अपना टूल है, इसमें क्या होता है आप लोग अपने पेपर का टाइटल डालेंगे, एब्स्ट्रैक्ट डालेंगे, एब्स्ट्रैक्ट होती है पेपर की समरी जो कि फर्स्ट पैराग्राफ बनाती है, कीवर्ड्स डालेंगे और जब आप फिल्टर पे क्लिक करेंगे तो वो आपको बता देगा कि कौन कौन से जर्नल्स में आप अपना पेपर पब्लिश करा सकते हैं। एक और चीज़ होती है, सपोज अगर आपको स्कोपस इंडेक्स जर्नल में पब्लिश कराना है पेपर, तो स्कोपस का एक टूल है जिसमें आप उस पर्टिकुलर जर्नल का ISSN नंबर अगर आप पेस्ट करेंगे तो वो बता देगा कि स्कोपस इंडेक्स है या नहीं। जैसे मार्केट में बहुत सारे जर्नल्स हैं जो अपने आप को स्कोपस इंडेक्स बताते हैं पर वो होते नहीं हैं, तो हमेशा आप लोग को चेक करना है कि वेदर दिस जर्नल इज अ स्कोपस इंडेक्स जर्नल और SCI और ESCI एक्सेट्रा, राइट। सो दिस इज जस्ट ही ओवरव्यू जस्ट टू गिव यू अ फेयर आइडिया वॉट ऑल इंडेक्सिंग इज अबाउट, वॉट आर जर्नल्स, वॉट आर SCI, स्कोपस, SCIE, वॉट आर इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, नेशनल कॉन्फ्रेंस, राइट। सो डू यू हैव एनी क्वेश्चंस, प्लीज आस्क। Any questions or should I move forward? All right. So, like I've told you, journals दो type के होते हैं, paid journals, unpaid journals. का अब तक तो आपको तो समझ में आ ही गया होगा कि हमको पेपर अपना किस में भेजना है, वी शुड ऑलवेज सेंड आ पेपर इन टू पेड जर्नल्स, उनकी क्रेडिबिलिटी ज़्यादा होती है। अब थोड़े एडवांटेज डिसएडवांटेज मैंने यहाँ पर लिस्ट करे हैं। पेड जर्नल्स का क्या होता है, उनकी रीच बहुत ज़्यादा होती है। अब इसको आप ऐसे समझें, मुझे अपना पेपर पब्लिश कराना है एक पेड जर्नल में, तो मैंने उनको पैसे दिए हैं पेपर पब्लिश करने के लिए, तो वो मेरा जो पेपर होगा वो ओपन होगा हर किसी के लिए। अगर कोई भी उस पेपर का टाइटल सर्च करेगा ऑन गूगल, वो पेपर उसको दिख जाएगा, उस पेपर को उसे खरीदना नहीं पड़ेगा, उस पेपर के लिए उसको कुछ मेंबरशिप नहीं लेनी पड़ेगी, सब्सक्रिप्शन नहीं लेनी पड़ेगी, वो पेपर उसको दिख जाएगा। अनपेड में क्या होता है, इसका टोटली ऑपोजिट है। अनपेड मेरे से वो पैसे नहीं लेगा, पर जो मेरा पेपर देखना चाहते हैं वो उनसे पैसे लेगा और फिर वो उनको पेपर दिखाएगा। तो पेड जर्नल हैज़ मोर रीच, unpaid journals is visible to lesser audience. Next is paid journal में paper publish कराना is very easy. Paid journal में plagiarism check तो होता ही है, review तो होते ही हैं, but it's quite easy to get your paper published in a paid journals as compared to the one which have indexing in an unpaid journals. तो अगर आपको लगता है कि मतलब अगर आप चाहते हो कि ठीक है मैं पेड जर्नल में पब्लिश करा सकता हूँ, मेरे पास टाइम ज़्यादा नहीं है, तो यू कैन गो फॉर दैट, बट आई वोंट प्रेफर दैट, ऑलवेज गो फॉर अनपेड जर्नल, उसका टाइम ज़्यादा लगता है बट दे होल्ड क्रेडिबिलिटी, वो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और अगर आप अपने रिज्यूमे में शो करेंगे कि यू हैव पेपर
इन अनपेड जर्नल्स तो वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा. अनपेड जर्नल्स का पेपर अगर आप दिखाएंगे तो वो इंसान समझ जाएगा अगर उसको नॉलेज होगी कि हाँ ये पेपर कैसे पब्लिश हुआ होगा. पेड जर्नल की वर्थ कम होती है, अनपेड जर्नल की वर्थ बहुत ज़्यादा होती है. ये तो आपको समझ में आ गया होगा अभी तक. और पेड जर्नल्स की जो पेपर्स होते हैं दे आर हाईली एलैबोरेटिव, दे गो थ्रू एक्सटेंसिव पीयर रिव्यू प्रोसेस, जिसकी उस पर्टिकुलर एरिया में एक्सपर्टीज होंगी वही वो लोग पेपर चेक करेंगे और फिर आपको बताएंगे पेपर सेलेक्ट हुआ है नहीं हुआ है. पेड जर्नल्स में क्या होता है कि अगर पेपर में इतना अच्छा काम नहीं भी होगा फिर भी वो पब्लिश हो जाएगा क्योंकि एट द एंड यू आर गेटिंग मनी फॉर दैट. ऑल राइट, ओके. नाउ कम्स इन द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट विच इज प्लैगरिज्म. डू नॉट कॉपी, आई रिपीट, डू नॉट कॉपी. डू नॉट स्टील anybody else's idea. Do not copy sentences. Research paper अगर आप publish कराने जा रहे हैं तो उसके दो levels होते हैं. Paper सबसे पहला level पे जाएगा, वो होता है plagiarism check करने का process. वहाँ से जब वो clear होगा उसके बाद वो जाएगा peer review process में. अगर वो plagiarism से ही बाहर हो गया तो वो आगे forward नहीं हो पाएगा. Plagiarism में क्या होता है, there are softwares like Authenticate. उसमें आपका पेपर डाल दिया जाता है और उस पेपर का हर एक वर्ड चेक किया जाता है. तो किसी किसी सॉफ्टवेयर में ऐसा होता है कि अगर लगातार चार वर्ड कॉपीड दिख रहे हैं तो वो उसमें प्लैगरिज्म दिखा देगा कि ये कॉपीड टेक्स्ट है, इसको चेंज करना है. किसी किसी में होता है कि लगातार पांच वर्ड दिखे, किसी किसी में होता है लगातार तीन वर्ड्स दिखे, डिपेंड्स ऑन द सॉफ्टवेयर. तो प्रेफर ये किया जाता है कि द पेपर शुड हैव लेस दैन 20% ऑफ प्लैगरिज्म. नाउ इट ऑल्सो डिपेंड्स, सम जर्नल्स पेपर में क्या होता है कि पेपर स्टार्ट विद टाइटल, एब्स्ट्रैक्ट, फिर पूरी बॉडी रहती है एंड देन कम्स द रेफरेंस पार्ट कि आपने कौन कौन पेपर से रेफर करा है. सम जर्नल्स कंसिडर दोज रेफरेंस पोर्शन फॉर प्लैगरिज्म एज वेल. सो वाइल फेडिंग योर पेपर इन टू द सॉफ्टवेयर they allow the software to check the references as well. तो reference include करके आपका paper का plagiarism 20% होना चाहिए. अगर है तो paper आगे forward हो जाएगा, नहीं है तो बाहर हो जाएगा. किसी किसी में होता है कि reference को exclude कर सकते हैं क्योंकि reference में क्या होता है, reference तो copied ही रहेंगे. ठीक है, मैं आपको अभी example दिखाऊंगा अपने कुछ papers का. तो reference copied रहते हैं, वो रेफरेंस ना जाने कितने लोगों ने यूज़ करा होगा तो वो लगातार पूरा सेंटेंस कॉपीड रहता है तो उसमें तो प्लैगरिज्म आएगा ही आएगा. तो इसलिए कुछ जर्नल्स प्रेफर करते हैं कि रेफरेंस को हटाकर हम प्लैगरिज्म चेक करें पूरे पेपर का. इट कुड बी लेस दैन 20%. किसी जर्नल्स में होता है इट शुड बी लेस दैन 15, इट शुड बी लेस दैन 10. अगर आप जैसे मेरे ख्याल से फॉरेन कंट्रीज़ में होता है कि द पेपर शुड बी लेस दैन 5%, बुक शुड बी लेस दैन 5%. तो इट डिपेंड्स. तो प्लैगरिज्म इज टू जस्ट टू चेक द यूनिकनेस ऑफ द पेपर कि कितना यूनिक है आपका पेपर. तो डू नॉट कॉपी, ऑलवेज रीफ्रेज द सेंटेंस. यू कैन गो फॉर, आई वोंट प्रेफर यू टू गो फॉर रीफ्रेज टूल्स. मैं चाहूँगा कि आप लोग उस पेपर को पढ़ें एंड देन राइट डाउन that paper into your own words. उसमें chances बहुत कम होते हैं plagiarism आने के, 6-7% आएगा, उसके अलावा नहीं आएगा. All right, so that was all. I can't wait to see you all to start your research journey. Good luck, thank you. If you have any questions, you can directly mail me on my email ID. If you have any questions, you can mail my guide also. Dr. Usha Tiwari ma'am, she is currently working as an assistant professor in Sharda. You can mail her. Aur aap apne teacher se pooch sakte hain agar unke paas time nahi hai. You can come to me, you can message me on LinkedIn, on any platform. And yeah, so before ending this presentation I'll show some of my papers to you all guys, ताकि आप लोग को पता चले कि plagiarism कैसे दिखता है और papers कैसे show होता है. All right, so just give me a second. 1, 2, 3.
3. All right. So suppose if I start with this paragraph, with this paper. इस पेपर में आपको मैं दिखाता हूँ प्लैगरिज्म कहाँ कहाँ आया है. प्लैगरिज्म आया है KCC इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी एंड मैनेजमेंट ग्रेटर नोएडा. तो ये प्लैगरिज्म क्यों आया है, क्योंकि इससे पहले मेरे पेपर पब्लिश हो चुके थे, तो मैंने वहाँ पर भी अपनी एफिलिएशन लिखी होगी, तो वो चीज़ सॉफ्टवेयर को कॉपीड लगी और यहाँ पर प्लैगरिज्म शो हो गया. ठीक है, अब आपको समझ में आएगा कि प्लैगरिज्म कितनी बड़ी चीज़ है. आपको लग रहा होगा कि अरे कॉपी हो जाएगा, कोई बात नहीं चलेगा, पर प्लैगरिज्म इस छोटी छोटी चीज़ों में आता है, इसलिए लेवरेज दिया जाता है 20% का, क्योंकि उन लोगों को भी पता है कि प्लैगरिज्म इन सब चीज़ों में आएगा. आप टर्म्स में देखिए, रिटर्न लॉस एंड द रेडिएशन पैटर्न, इसमें प्लैगरिज्म आया है. अब इस चीज़ को हम चेंज नहीं कर सकते हैं, पर इसमें प्लैगरिज्म आया है. माइक्रोस्ट्रिप पैच एंटेना, इसकी जो लिमिटेशन है वो है नैरो बैंडविड्थ एंड लो गेन. अब इस लिमिटेशन को चेंज नहीं किया जा सकता है, तो प्लैगरिज्म तो आएगा ही आएगा, और वो सॉफ्टवेयर ने बता दिया. राइट, इस पेपर का टोटल प्लैगरिज्म आया था 7%, विच इज़ गुड, 20% से कम होना चाहिए. ऑल राइट, इफ आई लुक फॉर दिस हैज 9% ऑफ प्लैगरिज्म. इसमें आप देखें टेबल पे प्लैगरिज्म है, रिटर्न लॉस, VSWR, जो पर्टिकुलर जो टर्म्स रहती है, परफॉर्मेंस पैरामीटर. आई थिंक एक पेपर था जिसमें फॉर्मुलेस पर प्लैगरिज्म आया था. जस्ट अ सेकेंड. हाँ, तो अब ये पेपर है, इसमें फॉर्मुलेस में प्लैगरिज्म आया है. विड्थ ऑफ पैच पे प्लैगरिज्म है, इफेक्टिव डायलेक्ट्रिक कांस्टेंट में प्लैगरिज्म है. तो प्लैगरिज्म बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो दिखाएगा कि पेपर कितना कॉपीड है. अब इसलिए 20% का लेवरेज दिया जाता है, क्योंकि उन लोगों को भी पता है कि इन सब चीज़ों में प्लैगरिज्म आएगा ही आएगा. तो मैं आपको बस यही बोलूँगा कि ये चीज़ें तो कॉपी होगा ही होगा, इसको हम हटा नहीं सकते हैं. कोशिश करना आप कि बीच में जो टेक्स्ट हैं वो आप यूनिक रखें, जिसमें प्लैगरिज्म कम से कम आए, 20% से कम आए. राइट, ऑल राइट, आई थिंक यस. तो ये मेरा ही पेपर था जो कि IEEE एक्सप्लोर में पब्लिश हुआ है. मेरे ही पेपर से 13% का प्लैगरिज्म आया था. तो ऐसा भी होता है कि अगर आपके पास दो तीन पेपर हैं सेम फील्ड के, काम अलग अलग किया है, पर कुछ आपने आइडियाज़ वगैरह आपने मर्ज करे हैं, तो प्लैगरिज्म आएगा. राइट, ओके. अब हम देखते हैं कुछ पेपर्स. सबसे पहले हम देखेंगे रिव्यू पेपर्स कैसे लिखे जाते हैं. तो दिस वॉज माई फर्स्ट इंटरनेशनल रिव्यू पेपर विच हैज़ गॉट पब्लिश्ड इन IEEE एक्सप्लोर. इसमें मैंने क्या किया था, जैसे मैंने आपको बताया था, आई वेंट थ्रू अराउंड 10 पेपर्स विच आर रिलेटेड टू नैनो मेडिसिंस, विच आर रिलेटेड टू ट्रीटमेंट ऑफ कैंसर यूजिंग नैनो मेडिसिंस, और उन पेपर को मैंने पढ़ा और फिर उसके बाद उनको डिस्क्राइब करा अपने पेपर में. तो सबसे पहले पेपर का टाइटल आता है, ऑथर्स के नाम आते हैं, डिपार्टमेंट आता है, ईमेल आईडीज रहती है. ये वेरी करेगा, ये जर्नल टू जर्नल, कॉन्फ्रेंस टू कॉन्फ्रेंस, ये फॉर्मेट वेरी करेगा. मैं बस आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ. फिर आएगा एब्स्ट्रैक्ट होती है समरी. एब्स्ट्रैक्ट प्लेज अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल. एब्स्ट्रैक्ट ही जज करता है. किसी किसी जर्नल में ऐसा होता है कि आप सिर्फ वहाँ पर अपना एब्स्ट्रैक्ट भेजते हैं, अगर उनको एब्स्ट्रैक्ट पसंद आता है तो ही वो आपका पूरा पेपर देखेंगे, वरना नहीं देखेंगे. तो एब्स्ट्रैक्ट शुड बी करेक्ट, शुड बी ग्रामेटिकली करेक्ट, should be highly based on facts, should be eye-catchy, कि उनको लगे कि हाँ इसमें बहुत अच्छा काम कुछ हुआ है, ये पेपर को देखना चाहिए आगे. और अगर कोई बंदा पेपर आपका डाउनलोड करेगा और अगर वो पेपर पेड है, यानी कि वो पेपर अवेलेबल नहीं है सब लोगों के लिए, तो वो पेपर तभी डाउनलोड करेगा जब उसको वो एब्स्ट्रैक्ट अच्छा लगेगा. एब्स्ट्रैक्ट पढ़ के अगर उसे लगा कि हाँ पेपर बहुत अच्छा है, इसलिए वो पेपर डाउनलोड होगा आगे. तो
इंट्रोडक्शन का पैराग्राफ रहता है, इसमें थोड़ा बहुत ओवरव्यू दिया है कि नैनो टेक्नोलॉजी कैसे यूज़ हो सकती है कैंसर ट्रीटमेंट में, कैंसर से कितनी डेथ्स हो रही हैं। उसके बाद आता है लिटरेचर सर्वे, लिटरेचर सर्वे और लिटरेचर ओवरव्यू वेरी करता है पेपर टू पेपर। इसमें आप बताते हैं कि पहले क्या काम हो रखा है। मैं एक फॉर्मेट फॉलो करता हूँ, अगर मैंने 7 पेपर रेफर करें तो आई विल हैव 7 पैराग्राफ्स इन दिस सेक्शन लिटरेचर सर्वे, वेर इन ईच पैराग्राफ विल कवर ईच पेपर वॉट ऑल हैज़ बिन डन इन दैट पर्टिकुलर पेपर। तो इस पेपर में क्या काम हुआ है मैंने एक पैराग्राफ में दिखाया, नेक्स्ट पेपर में क्या काम हुआ है मैंने दूसरे पैराग्राफ में दिखाया। टेबल्स वगैरह इसमें अगर उसमें इंक्लूडेड हैं तो टेबल्स भी आप डाल सकते हो, प्रोवाइडेड उसमें प्लैगरिज्म आएगा। तो अगर आप टेबल एज इट इज़ कॉपी करके डाल रहे हो तो आप ये चीज़ को एकदम यूनिक रखनी पड़ेगी ताकि प्लैगरिज्म ना आए, राइट। पैराग्राफ ख़त्म होने के बाद आप कंक्लूजन बता सकते हो कि ये चीज़ें जज करी हैं, ये चीज़ें हमने देखा कि इस पेपर में ये हुआ ये हुआ, ये मेथड अच्छा था, ये मेथड ऐसा था, इसके एडवांटेज ये है, डिसएडवांटेज ये है। एंड देन कम्स इन रेफरेंसेस कि क्या क्या आपने रेफरेंस रेफ़र करे, किन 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 पेपर्स को आपने रेफ़र करा है। जिन पेपर को आप रेफरेंस में डालते हैं उन पेपर को यू नीड टू साइट इन दी बॉडी ऑफ दैट पेपर। तो अगर मैंने यहाँ पर 1 लिखा है तो इसका मतलब है कि मैंने पेपर में कहीं ना कहीं 1 को साइट किया है, 1 साइट हुआ है लिटरेचर सर्वे में, यहाँ पर 1 साइट हुआ है। सिमिलरली 2 साइट हुआ है यहाँ पर। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप बहुत अच्छे जर्नल में अपना पेपर भेज रहे हैं तो वो लोग चेक करेंगे कि जितने रेफरेंस लिस्टेड हैं उतने ही साइटेशंस भी होने चाहिए। अगर 14 रेफरेंस लिस्टेड है तो सारे पेपर्स की साइटेशन होनी चाहिए इन दी बॉडी, राइट। अब मैं कुछ वर्क पेपर आपको दिखाता हूँ, ये हो गया रिव्यू पेपर, ये है वर्क पेपर। इसमें क्या किया है, पेपर सेज कंपैरिजन ऑफ डिफरेंट माइक्रोस्ट्रिप पैच एंटेनास विद प्रपोज्ड RMPA फॉर वायरलेस एप्लीकेशंस। RMPA इज रेक्टेंगुलर माइक्रोस्ट्रिप पैच एंटेना, प्रपोज मतलब कि जो मैंने प्रपोज किया है, जो मैंने निकाला है, जो मैंने सिमुलेट किया है। तो इस पेपर में मैंने क्या किया था, मैंने बहुत सारे पेपर्स देखे और उसमें देखा उन पेपर्स वो वाले देखे जिनमें रेक्टेंगुलर माइक्रोस्ट्रिप पैच एंटीना बनाया गया हो। मैंने देखा कि उनका रिटर्न लॉस ये आ रहा है, गेन ये आ रहा है, बैंडविड्थ ये आ रहा है, वगैरह वगैरह। फिर मैंने अपना काम किया और मैंने कोशिश करी कि उन सारे पेपर से अच्छे वैल्यूज़ मेरे मेरे एंटीना के आए, और फिर उस कंपेरिजन को मैंने इस पेपर में लिस्ट किया। तो इसका अगर आप इसका एब्स्ट्रैक्ट पढ़ोगे तो इससे पता चलेगा कि इस पेपर की इसमें बताया गया है कि जो प्रपोज्ड RMPA है, जो प्रपोज्ड रेक्टेंगुलर माइक्रोस्ट्रिप पैच एंटीना है, उसके जो पहले से जितने भी हो रखे हैं मार्केट में जो भी एंटीनाज हैं उससे ज़्यादा अच्छे पैरामीटर्स इस वाले के हैं। तो सेम इंट्रोडक्शन रहेगा, थोड़ा ओवरव्यू बताया एंटीना क्या होता है, माइक्रोस्ट्रिप पैच एंटीना क्या होता है, डिसएडवांटेज क्या होती है, फिर उसके बाद प्रपोज्ड एंटीना डिज़ाइन, यानी कि जो पेपर प्रपोज किया गया है उसकी डिज़ाइन, उसमें कौन कौन से फॉर्मूलेज इन्वॉल्व हुए हैं, उन फॉर्मूलेज की बात करी गई है। अब क्योंकि ये सिमुलेशन बेस्ड प्रोजेक्ट था, यानी कि ये मैंने सॉफ्टवेयर में एंटीना बनाया है, इस एंटीना को फैब्रिकेट नहीं किया है, तो इसलिए इसके सिमुलेशन रिजल्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो एक पैराग्राफ, एक सेक्शन रहेगा सिमुलेशन रिजल्ट का, वेयर इन यू विल शो ऑल दी ग्राफ्स, ऑल दी कंपैरिजन विच यू हैव डन फॉर दिस पेपर। उसके बाद आएगा कंपैरिजन। अब क्योंकि मैंने अपना काम पुराने चीज़ों से कंपेयर किया है तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ये दिखाएगा कि मेरा काम क्यों बेटर है। रिसर्च पेपर में यही होता है, चीख चीख के बताना पड़ता है कि हमारा काम बेटर है, हमारा काम अच्छा है, इसलिए उसकी वैल्यू बढ़ती है। उसी हिसाब से एब्स्ट्रैक्ट बनाना पड़ता है और उसी हिसाब से पूरा पेपर बनाना पड़ता है। तो मैंने अगर यहाँ पर कुछ 7 पेपर्स रेफर करे हैं तो मैंने हर पेपर के लिए अलग अलग टेबल बनाया है कि इस पेपर के लिए भी मेरा एंटीना अच्छा है, इस पेपर के लिए भी मेरा एंटीना अच्छा है, इसके लिए भी अच्छा है, इसके लिए भी अच्छा है। तो ये दिखा रहा है कि मेरा एंटीना जो है वो कितना यूनिक है, और ये शो करेगा कि इस रिसर्च की कितनी वैल्यू होगी मार्केट में।
और फिर एंड में आएगा कंक्लूजन और फिर सारे रेफरेंसेस. इसके लिए अराउंड कुछ 18 रेफरेंस यूज करे थे. सिमिलरली एक पेपर है, दिस पेपर हैज गॉट पब्लिश्ड इन स्प्रिंजर इन द SCIE इंडेक्सिंग. तो इसमें है कि मैंने आपको बताया था, आपको शायद याद होगा, माइक्रोस्ट्रिप पैच एंटीना की दो डिसएडवांटेज रहती हैं, बैंडविड्थ और गेन, दोनों ही कम रहता है. ठीक है, तो बहुत सारे रिसर्चेस ऑलरेडी हो चुके हैं. किसी ने बताया है कि एंटीना की गेन हम ऐसे बढ़ा सकते हैं, किसी ने बताया है कि बैंडविड्थ बढ़ा सकते हैं, पर किसी ने अभी तक ये नहीं बताया कि दोनों एक साथ कैसे हम बढ़ा सकते हैं. तो इस पेपर में मैंने ये बताया कि हम दोनों को कैसे एक साथ इन्हांस कर सकते हैं. तो एब्स्ट्रैक्ट है, इंट्रोडक्शन है, सेम स्ट्रक्चर फॉलो होता है. आप ये भी चीज़ नोटिस करें कि सबका फॉर्मेट अलग है. अब क्योंकि ये स्प्रिंजर का पेपर था, इसकी फॉर्मेटिंग अलग हो गई है. इसमें यहाँ पर हमारी एफिलिएशन नहीं है. वेयर इन IEEE का जो पेपर था वो टू कॉलम फॉर्मेट है, उसमें नाम के साथ साथ एफिलिएशन भी है. ठीक है, या तो इंट्रोडक्शन हो गया. लिटरेचर सर्वे एक इम्पॉर्टेंट सेक्शन रहता है सारे पेपर में. रिव्यू पेपर में तो इम्पॉर्टेंट होगा ही होगा, उसमें हमें बताना है कि इस पेपर में ये हुआ, इस पेपर में ये हुआ. जो वर्क पेपर रहता है उसमें लिटरेचर सर्वे काम करता है ये बताने का कि आपका जो काम है वो कितना यूनिक है. हम लिटरेचर सर्वे में ये बता सकते हैं कि पहले ये काम हो चुका है, सारे काम मैंने लिस्ट कर दिए और एक पैराग्राफ में बता दिया कि पर इन लोगों ने ये नहीं दिखाया जो कि मैं अपने पेपर में कवर करने वाला हूँ. फिर उसके बाद वही सेम स्ट्रक्चर फॉलो होगा, प्रपोज स्ट्रक्चर रहेगा, फॉर्मूलेज वगैरह रहेंगे, ग्राफ्स रहेगा, फ्लो चार्ट के थ्रू भी आप एक्सप्लेन कर सकते हैं. ये बहुत इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है पेपर का कि अगर उसमें कुछ डायग्राम्स होंगे, कुछ फ्लो चार्ट्स के थ्रू अगर आप अपना प्रोसेस समझा रहे हैं तो जो रीडर होगा वो उसके लिए ईजी रहेगा समझना, राइट. रिजल्ट्स, फिर वही सब चीज़ें सेम है, कंक्लूजन और फिर रेफरेंसेस. ऑल राइट, तो या आई थिंक दैट वॉज ऑल. इफ आई हाँ, अब दो तीन चीज़ें और बता देता हूँ मैं. मैंने आपको बताया था कि यू शुड ऑलवेज चेक योर पेपर बिफोर सबमिटिंग योर पेपर इन एनी जर्नल्स. इफ इट इज़ अ स्कोपस इंडेक्स जर्नल, ऑलवेज चेक फॉर द इंडेक्सिंग. स्कोपस की इंडेक्सिंग देता है, आपको याद होगा, एल्सवेयर की स्कोपस, एल्सवेयर देता है स्कोपस, और वेब ऑफ साइंस देता है वो जो तीन उसके बच्चे थे, SCIE. तो एल्सवेयर का एक टूल रहता है जिसमें हम चेक कर सकते हैं कि कौन सा जर्नल स्कोपस इंडेक्स जर्नल है या नहीं. बहुत सारे जर्नल्स रहते हैं जो अपने आप को स्कोपस बताते हैं पर वो स्कोपस इंडेक्स नहीं होते हैं. तो यहाँ पर आपको ये टूल से आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आप ISSN नंबर डालेंगे. हर जर्नल का यूनिक नंबर रहता है. फिल्टर में आप ISSN नंबर डालेंगे, यहाँ पर आप वो नंबर कॉपी करेंगे, फाइंड पे क्लिक करेंगे. अगर वो सोर्स यहाँ पर लिस्ट है, इसका मतलब वो स्कोपस इंडेक्स जर्नल है. अगर वो लिस्टेड नहीं है तो इसका मतलब वो नहीं है, वहाँ पर आपको पेपर नहीं भेजना है. एक तरीका ये है. दूसरा तरीका ये है कि आप इनकी लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं. उसमें क्या होता है, एक एक्सेल फाइल रहती है स्कोपस की जो कि हर साल आती है, उसमें सारे जर्नल्स लिस्टेड रहते हैं. तो उसमें आप देख सकते हैं कि आपका जर्नल उसमें लिस्टेड है या नहीं, राइट. अब आती है बात, जर्नल कैसे फाइंड किया जाए. जैसे मैंने आपको बताया था कि पेपर हमने लिख लिया, एब्स्ट्रैक्ट के थ्रू हम पता कर सकते हैं कि हमको अपना पेपर किस जर्नल में भेजना चाहिए. तो कुछ टूल्स हैं, एल्सवेयर का अपना टूल है जर्नल फाइंडर, वैसे ही स्प्रिंजर का अपना टूल है जर्नल सजेस्टर. इसमें क्या रहता है कि आप पेपर का टाइटल डालेंगे, पेपर का एब्स्ट्रैक्ट डालेंगे, कीवर्ड डालेंगे और अपना रिलेटेड फील्ड डालेंगे. और जब आप फाइंड जर्नल्स में क्लिक करेंगे तो वो सारे जर्नल्स आपको बता देगा कि कौन कौन से जर्नल्स अच्छे हैं. इसका ये फ़ायदा है कि आपको अलग से बहुत सारे जर्नल्स की लिस्ट डाउनलोड करके कंपेयर करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी. दूसरा, आपके मन में ये डाउट नहीं रहेगा कि ये जर्नल अच्छा होगा नहीं होगा, इसकी क्रेडिबिलिटी है नहीं है. अगर ये जर्नल एल्सवेयर दिखा रहा है तो वो अच्छा ही जर्नल्स होगा. सिमिलरली स्प्रिंजर में भी आप कर सकते हैं, टाइटल डालना है, टेक्स्ट डालना है, सब्जेक्ट एरिया डालना है और
सजेस्ट जर्नल्स पे आप क्लिक करेंगे तो आपको सारे पेपर्स मिल जाएंगे वहाँ से। तो आप देख सकते हैं कि वहाँ पर इंडेक्सिंग भी पता चल जाएगी कि इसकी, जैसे मैंने आपको बताया था कि ज़रूरी नहीं है कि अगर एल्सवेयर का बच्चा स्कोपस है तो स्कोपस ही रहेगा, उसके बच्चे के और फ्रेंड्स रह सकते हैं, SCI भी उसका फ्रेंड रह सकता है, SCIE भी रह सकता है। तो ये पब्लिशिंग हाउस है बड़े बड़े, इनके अंदर बहुत सारे जर्नल्स रह सकते हैं और उसके उनकी काफ़ी सारी इंडेक्सिंग हो सकती है। तो अगर एल्सवेयर में आप जर्नल फाइंड कर रहे हैं तो वो स्कोपस इंडेक्सिंग भी दिखाएगा, वो SCI भी दिखाएगा, वो ESCI भी दिखाएगा। सिमिलरली अगर आप स्प्रिंजर में देख रहे हैं तो वो सेम सारे इंडेक्स जर्नल दिखाएगा। ऑलराइट, तो आई थिंक दिस इज इनफ। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस आप अभी पूछ सकते हैं। अगर आपको कोई भी डाउट हो रिगार्डिंग पेपर, आपको समझना हो और पेपर कैसे लिखना है, पेपर कहाँ भेजना है, यू कैन मेल मी, यू कैन मैसेज मी ऑन लिंक्डइन, यू कैन सर्च मी ऑन लिंक्डइन। प्रोफाइल नहीं मिली तो यू कैन जस्ट टाइप इन माई नेम हर्षित श्रीवास्तव ऑन गूगल विद द टर्म एंटेना, आपको मेरी लिंक्डइन प्रोफाइल मिल जाएगी, मेरे अकाउंट मिल जाएंगे। दिस इज़ माई रिसर्च गेट अकाउंट, दिस इज़ माई गूगल स्कॉलर अकाउंट, ये मेरा IEEE एक्सप्लोर का अकाउंट है, ये मेरा पेपर पब्लिश्ड है। तो आपको मिल जाएगा कि कहाँ कहाँ पर पेपर पब्लिश हुए हैं, पेपर का रेफरेंस रेफर कर सकते हैं, आप उन पेपर्स को देख सकते हैं कि कैसे लिखना चाहिए, और आप लिंक्डइन पर मुझे मैसेज कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। आई एम देयर टू हेल्प यू गाइज। So yeah, I think I have covered everything in detail. So I'm ready to take up your questions now. I'll now stop sharing my screen. All right. Sorry, आपकी आवाज थोड़ी कट रही है, दोबारा बोलेंगे आप? हेलो, हाँ जी, हाँ, यस। यू पेपर्स में तो सारा कंटेंट किसी और पेपर से लिफ्ट हुआ होता है, बट थोड़ा बहुत रिफ्रेश होते हैं, तो उसमें प्लेगरिज्म का अमाउंट थोड़ा ज्यादा नहीं होना चाहिए? प्लेगर देखो, रिव्यू पेपर में आपने बात तो सही करी है कि हमने कुछ नया नहीं करा है, हमने पुराने पेपर्स को ही समरी बनाकर अपने पेपर में प्रेजेंट करा है। पर आपको ये यू नीड टू कीप दिस इन माइंड कि यू शुडंट कॉपी दी सेंटेंसेस। आप सेंटेंस पढ़ो, आप पूरा पेपर पढ़ो, पर आप हमेशा उसे रीफ्रेस करो, कभी कॉपी मत करो, हमेशा उसको अपने वर्ड में लिखने की कोशिश करो। क्या पता आप और अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओ, आप इजी लैंग्वेज में एक्सप्लेन कर पाओ, इसलिए रिव्यू पेपर में चांसेस रहते हैं प्लैगरिज्म के। पर बस एक ही तरीका है, उसे रीफ्रेस करके लिखो, सेंटेंस को डायरेक्टली कॉपी पेस्ट मत करो। Hello. Any? Yes. Harjit, I have a question. अगर मेरे को मुझे अपने रिसर्च से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, जैसे कि मुझे ये जानना है कि जिस चीज़ पे मैं रिसर्च करना चाहता हूँ उसके उससे रिलेटेड और कौन कौन से पेपर पब्लिश्ड हैं या और कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, तो ऐसा कोई सोर्स है जैसे कोई मैगजीन वगैरह जिससे मुझे इस चीज़ की इन्फॉर्मेशन मिलती रहे? बिल्कुल, हाँ, आगे पूछे और आगे कुछ है? और ये भी पूछना था कि आगे इंडिया में आगे रिसर्च ओरिएंटेड जॉब्स या और रिसर्च का क्या स्कोप है? ऑलराइट, सबसे पहले दो क्वेश्चंस पूछे आपने, पहले वाले का मैं आंसर देता हूँ। IEEE, जस्ट सर्च ऑन गूगल IEEE एक्सप्लोर, एक टैब पे हम खोलते हैं गूगल स्कॉलर। गूगल स्कॉलर खोलोगे काफ़ी तो भी काम चल जाएगा, पर मैं बस आपको तरीके बता रहा हूँ। अब सपोज मुझे सबसे पहले तो हमको देखना है कि हमारी फील्ड क्या है, ठीक है? हमको बहुत बड़ा कीवर्ड चूज़ नहीं करना है। अगर मुझे एंटीना पे काम करना है तो मैं खाली एंटीना सर्च नहीं करूँगा, आई हैव टू बी वेरी वेरी स्पेसिफिक, क्योंकि अगर एंटीना सर्च करूँगा तो बहुत सारे पेपर्स आ जाएंगे। मुझे काम करना है कि वही मैं पुराना एग्जांपल लूँगा कि बैंडविड्थ और गेन कैसे बढ़ाए जाए, ठीक है? सो आई विल सिंपली ओपन गूगल स्कॉलर और मैं यहाँ पर टाइप करूँगा बैंडविड्थ एंड गेन
एनहांसमेंट ऑफ माइक्रोसॉफ्ट एज एंटीना ही लेते हैं. सर्च करेंगे तो फिल्टर लगा के आप सारे पेपर्स यहाँ से देख सकते हैं. ठीक है, बहुत सारे पेपर्स आपको मिल जाएंगे. पेपर आप डाउनलोड करें, कुछ कुछ पेपर्स फ्री होते हैं उन पेपर की, या फिर किसी किसी पेपर, अगर कोई पेपर फ्री नहीं होता तो कभी कभार ऐसा होता है कि वो पर्टिकुलर ऑथर अपना पेपर लोगों को दिखाने के लिए लाइव कर देता है. सपोज ये वाला मेरा पेपर है, हर्षित श्रीवास्तव, बैंडविड्थ एंड गेन एनहांसमेंट. आई थिंक अगर ये शायद हाँ, तो किसी ने मेरा पेपर डाउनलोड किया था पढ़ने के लिए और फिर वो पेपर उसने पब्लिक कर दिया था, तो वो पेपर मुझे यहाँ पर मिल गया. ठीक है, तो अगर सपोज़ आपको कोई पेपर अच्छा लग रहा है एब्स्ट्रैक्ट पढ़ के और आप चाहते हो कि उस पेपर के बारे में और पढ़ना, तो उस पेपर को कॉपी पेस्ट करो, उस टाइटल को गूगल पे सर्च करो, मिल जाएगा कहीं ना कहीं. वरना और टूल्स रहते हैं कि आप अनपेड पेड पेपर्स भी खोल सकते हैं. स्काई हब एक टूल है, स्काई हब में अगर आप पेपर का अगर नंबर कॉपी करके पेस्ट करेंगे तो वहाँ पर पेपर खुल जाएगा. राइट, सपोज लेट्स सी दिस ओनली. ऑल राइट, आई थिंक ये पेपर शायद अभी ना आया हो, कुछ पुराने पेपर देखते हैं. ये वाला आ चुका है. तो हर पेपर का एक यूनिक DOI होता है. ठीक है, उस DOI को आपको कॉपी करना है, गूगल पे खोलना है स्काई हब. पेस्ट करना है, बहुत सारे पेपर्स इससे खुल जाते हैं जो पेड पेपर्स रहते हैं. ठीक है, तो वो जो पेपर मैंने आपको अभी दिखाया, ये वाला पेपर, ये मेरा ही पेपर है जो कि पेड पेपर है, पर क्योंकि बहुत सारे लोगों ने डाउनलोड करा है, पढ़ा है, तो इसलिए स्काई हब के पोर्टल पे भी आ गया है. तो यहाँ से आप पेपर डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं. एक और ऐसा है, एक डोमेन है IEEE एक्सप्लोर, इट्स टेम्परेली अनअवेलेबल. अच्छा ठीक है, शायद सर्वर डाउन होगा. इसमें भी यहाँ पर ऐसी सर्च बार रहेगा, आप वहाँ पर एक स्पेसिफिक कीवर्ड टाइप करें, सर्च करें, पेपर्स आ जाएंगे, उन पेपर को पढ़ें तो आप वहाँ से पेपर देख सकते हैं. ओके, दूसरा क्वेश्चन था आपका कि स्कोप क्या है इंडिया में. अब देखें, स्कोप तो बहुत है. अगर मैं बात करूं किसी भी रिसर्च ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशन की, बी एट इट कुड बी MNC, इट कुड बी गवर्नमेंट एजेंसीज, वहाँ पर बहुत इम्पॉर्टेंट प्ले रोल प्ले करता है अगर आपके पास पेपर्स होते हैं. इफ़ यू वॉन्ट टू परस्यू योर करियर इन द फील्ड ऑफ रिसर्च, तो बहुत अच्छा एक क्या बोलते हैं, एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है कि जो रिसर्च पेपर आपको देता है, कि अगर पेपर होंगे आपके पास, आपके पास उस पर्टिकुलर फील्ड की नॉलेज आ जाएगी और आप रिसर्च में अप्लाई कर सकते हैं. अब रिसर्च का मतलब यही नहीं है कि आप लैब्स में जाके बैठ रहे हैं और केमिकल्स को मिक्स कर रहे हैं और कुछ कर रहे हैं, नहीं. बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज़ में, अगर मैं बात करूँ सैमसंग की, अगर मैं बात करूँ गूगल की, अगर मैं बात करूँ माइक्रोसॉफ्ट की, अगर मैं बात करूँ किसी भी, सपोज ST माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स, बहुत सारी कंपनीज़ हैं, एंटीना कंपनी, बहुत सारी कंपनीज़ हैं, उन सब कंपनी के अपने अपने R&D डिपार्टमेंट रहते हैं. उन R&D डिपार्टमेंट्स में एक्सपर्ट्स रहते हैं जिनको उस पर्टिकुलर एरिया की अच्छी नॉलेज रहती है. तो अगर जैसे सपोज मेरे पास एंटीना की बहुत अच्छी नॉलेज है, तो मैं किसी भी अच्छी एंटीना की कंपनी में जाकर R&D डिपार्टमेंट में काम कर सकता हूँ. रिसर्च पेपर होने का मतलब यही नहीं होता कि हम खाली कॉलेज में जाकर प्रोफेसर बने या फिर हम हायर एजुकेशन परस्यू करें. रिसर्च पेपर आपको जॉब्स भी दे सकते हैं, आप हायर एजुकेशन भी ले सकते हैं,
आप गवर्नमेंट सपोज इसरो हो गया, तो एक और एग्जांपल है मेरे पास, हमारे कॉलेज का एक जूनियर था, सो ही हैज़ आई थिंक 2 papers विच ही डिड विद मी, उसकी वजह से ही गॉट अ कॉल फ्रॉम इसरो फॉर द इंटर्नशिप, पर उसके बाद उसके उसका एक दूसरा ऑफर आ गया था फ्रॉम कनाडा, तो फिर वो वहाँ चला गया, पर रिसर्च की बहुत स्कोप है क्योंकि ये फील्ड ऐसी है कि जो कि ग्रो हो रही है, चीज़ें कभी रुकेंगी नहीं, इन्वेंशंस होती रहेंगी, चीज़ों की स्टडी होती रहेंगी, नई चीज़ें आती रहेंगी मार्केट में, और उसके लिए एक्सपर्ट्स चाहिए, और वो एक्सपर्ट्स होंगे तो ही रिसर्च पॉसिबल है, तो इस चीज़ की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि इफ़ यू विल ऑप्ट फॉर रिसर्च प्रोफाइल तो आपका डाउनफॉल होगा, ऐसा नहीं होगा, इट्स अ वेरी गुड फील्ड. आई स्टॉप शेयरिंग माई स्क्रीन. ऑल राइट, हाँ, एनी मोर क्वेश्चंस गाइज? हेलो हेलो, यस, एम आई ऑडिबल? यस, एब्सोल्युटली. Harshit, I just wanted to ask, like, what is the best platform जहाँ पे हम लोग plagiarism check कर सकते हैं? Because recently I was writing a paper, तो मेरे को plagiarism check करने के लिए 2-3 website से करना पड़ा, because कहीं पे वो same content में plagiarism दिखा रहा था और कहीं पर नहीं दिखा रहा था, तो कोई ऐसा platform है? बिल्कुल, बिल्कुल, that's a very good question. मैं इसको cover करना भूल गया. तो इफ़ यू आर सेंडिंग आउट योर पेपर इन गुड जर्नल्स, डोंट गो फॉर प्लैगरिज्म चेकर विच आर अवेलेबल ऑन गूगल. गूगल पे जो अवेलेबल है वो फ्री वर्जन है, अगर आप उसमें अपना पूरा पेपर चेक करोगे वो 100% यूनिक बता देगा, पर वो पेपर 100% यूनिक होगा नहीं. इसीलिए जो सॉफ्टवेयर, जो पेड सॉफ्टवेयर रहते हैं, वही अच्छा प्लैगरिज्म चेक कर सकता है. अब हर किसी की पॉसिबल नहीं है कि वो सॉफ्टवेयर हर कोई परचेज करे, वो बहुत महंगे होते हैं, तो या तो आप एक काम कर सकते हैं, यू कैन आस्क केशव सर कि इंस्टीट्यूट एक खरीद ले वो सॉफ्टवेयर, ताकि कोई भी बच्चा अगर पेपर लिखे तो वो प्लैगरिज्म चेक हो सके. या फिर कभी कभार ऐसे होता है कि टीचर्स ऑल्सो हैव दीज पेड सॉफ्टवेयर, जैसे जो मेरी गाइड है डॉक्टर उषा तिवारी मैम, उनके पास सॉफ्टवेयर है आइथेंटिकेट, विच इज़ अ पेड वर्जन, पेड सॉफ्टवेयर. तो ऑलवेज गो फॉर पेड सॉफ्टवेयर फॉर प्लैगरिज्म चेकिंग. अगर पेड सॉफ्टवेयर नहीं है तो अपने कॉलेज से बात करें, कॉलेज के पास नहीं है तो टीचर्स से बात करें, टीचर्स के पास नहीं है तो मेरे से बात करें, मैं अपने गाइड से बात करके आई कैन वर्क आउट फॉर यू गाइज. बट डू नॉट गो फॉर गूगल, जो गूगल पे अवेलेबल है चेक करने के लिए प्लैगरिज्म, उसमें मत जाना. ओके, थैंक यू. ऑलराइट, एनी मोर क्वेश्चंस? एनीबॉडी एल्स? हेलो, I'm so sorry, I couldn't hear you properly. I couldn't hear you. Please speak a bit louder. Sir, am I audible now? Yes, yes. So, मैं question था कि जिस field में हम B.Tech pursue कर रहे हैं, अगर उसके अलावा किसी field में paper लिखना हो तो लिख सकते हैं? आप बिल्कुल लिख सकते हैं. मेरा मोटिव ये था बोलने का कि आपको उसी फील्ड में स्टिक होना चाहिए, क्योंकि उसके बहुत सारे फायदे हो सकते हैं. देखो, सबसे पहले इम्पॉर्टेंट चीज़ है, कॉलेज में इंटर्नल्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इंटर्नल्स आसानी से नहीं मिलते हैं, ठीक है. अगर आपके पास अपनी ही फील्ड का पेपर है तो टीचर्स खुश होंगे, आपको इंटर्नल्स देंगे, आप उसी प्रोजेक्ट को आप प्रेजेंट कर सकते हैं एज अ फाइनल ईयर प्रोजेक्ट इन फ्रंट ऑफ द प्रेजेंटर्स. अगर सपोज फाइनल ईयर में आपने सपोज अगर आपका डोमेन है फॉर सपोज इफ़ योर डोमेन इज इफ़ यू आर फ्रॉम इलेक्ट्रॉनिक्स बैकग्राउंड, राइट, और आपने फाइनल ईयर प्रोजेक्ट बनाया मैकेनिकल बैकग्राउंड में और आपने उसी में पेपर पब्लिश करा, तो फिर कोई पॉइंट नहीं रहेगा. जो फाइनल ईयर में जो एक इम्पॉर्टेंट पैरामीटर होता है मार्क्स का, जो प्रोजेक्ट प्ले करता है जिसके वजह से बहुत अच्छी परसेंटेज बनती है, वो शायद नहीं मिल पाएगा. वो बेनिफिशियल होगा आपके लिए आगे, पर वो उस पॉइंट के लिए बेनिफिशियल नहीं होगा. बट
आप कर सकते हैं, आप दो पेपर कर सकते हैं, आप फाइनल ईयर के लिए अलग कर सकते हैं, या फिर आप ऐसा भी कर सकते हो कि फाइनल ईयर प्रोजेक्ट आप बना सकते हो जस्ट फॉर द सेक ऑफ हैविंग अ प्रोजेक्ट, और आप एक दूसरी फील्ड जिसमें आपको इंटरेस्ट है आप उसमें प्रोजेक्ट बना सकते हो, सॉरी उसमें पेपर पब्लिश कर सकते हो, बट द थिंग इज आप वो फिर फाइनल ईयर में दिखा नहीं पाओगे. तो इसका एक एग्जांपल मैं ले सकता हूँ कि देर वॉज अ फ्रेंड ऑफ माइन, इलेक्ट्रॉनिक्स बैकग्राउंड था बट ही वॉज मोर इनक्लाइंड टूवर्ड्स कंप्यूटर साइंस. तो उसने क्या करा, फाइनल ईयर में मेरे साथ एंटीना पे काम किया, एंटीना में पेपर हो गया, तो फाइनल ईयर का प्रोजेक्ट भी बन गया, पेपर भी आ गया और मार्क्स भी मिल गए. उसको जाना था कंप्यूटर साइंस में, साथ साथ उसने कंप्यूटर साइंस के डोमेन पे भी काम किया और आई थिंक ही हैज़ पेपर्स इन कंप्यूटर नेटवर्क्स, और अभी वो एमएस परस्यू कर रहा है फ्रॉम आई थिंक यूएस. तो यू कैन गो फॉर दैट अगर आपको लगता है कि आप उतना प्रेशर हैंडल कर सकते हो, इफ़ यू आर दैट मच ऑफ अ मल्टीटास्कर यू कैन गो फॉर दैट. एनी मोर क्वेश्चंस? भैया रिसर्च पेपर लिखने के लिए स्टार्ट कहाँ से करें? देखो आपको स्टार्ट ऐसे करना है कि सबसे पहले तो आपको अपना माइंड बनाना है कि मुझे किस फील्ड में काम करना चाहिए. तो अगर उसमें दिक्कत होती है तो स्टिक बाय योर प्रोफाइल. अगर समझ नहीं आ रहा है कि मैं कौन सी फील्ड में जाऊं, जो ब्रांच है उससे रिलेटेड चीज़ें आप सर्च करो. मेरी इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच थी, अब इलेक्ट्रॉनिक्स में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, एम्बेडेड आता है, रोबोटिक्स आता है, आईओटी आता है, बहुत सारी चीज़ें आती हैं. उसके बारे में टाइम आपके पास रहता है, यू हैव योर समर वेकेशंस आफ्टर कंप्लीटिंग एन ईयर, तो उस टाइम पे आप अलग अलग डोमेन के पेपर्स निकाल कर या फिर उस फील्ड में क्या काम हो रहा है उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं. जिसमें भी लगे कि हाँ ये बहुत फैसिनेटिंग है, ये अच्छा लग रहा है, इस पर मैं कुछ कर सकता हूँ, तो आप वो फील्ड सिलेक्ट कर सकते हैं. पर स्टार्टिंग के लिए अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो हमेशा स्टिक टू योर प्रोफाइल, स्टिक टू योर ब्रांच. उस ब्रांच में रहकर आपको पता होगा क्योंकि आपके पास उस ब्रांच की नॉलेज होगी, आपको पता होगा कि अच्छा हाँ चीज़ें मार्केट में ये सारी चीज़ें हैं, मुझे जितनी अच्छी नॉलेज इलेक्ट्रॉनिक्स की है उतनी अच्छी नॉलेज मैकेनिक्स की नहीं है, मैकेनिकल की नहीं है. अगर आप फर्स्ट ईयर स्टूडेंट हैं, फर्स्ट ईयर में सारे सब्जेक्ट सेम रहते हैं, यू कैन गो टू योर टीचर्स. टीचर्स आपको बता सकते हैं कि कौन सी प्रोफाइल्स हैं जो कि इमर्जिंग है, जिनका फ्यूचर में बहुत काम होने वाला है, जो अगले 15-20 सालों तक कहीं नहीं जाने वाली है. अगर टीचर्स से हेल्प नहीं मिल सकती है तो मेक अ लिंक्डइन प्रोफाइल, लुक फॉर रिसर्चर्स, उनसे आप कनेक्ट करें जो उस फील्ड के हैं, उनसे आप बात करें. मुझे नहीं लगता कोई आपको मना करेगा, दे विल बी हैप्पी टू हेल्प यू. हेलो सर. हेलो. यस यस सर, आई एम शिवम पांडे. सर मैं पूछना चाहता हूँ. हर्षित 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 सर, मैं पूछना चाहता था सर, ये अगर हम कोई रिसर्च पेपर लेके उसके ऊपर बुक पब्लिश कर सकते हैं? रिसर्च पेपर लेके बुक पब्लिश कर सकते हैं? देखो बुक पब्लिश, बुक एक बहुत ही ब्रॉडर टर्म हो गई है. अब इसमें दो चीज़ रहती है, एक होता है बुक चैप्टर्स, एक होता है फुल फ्लेज्ड बुक. ठीक है, दो चीज़ें हैं, ध्यान से समझना आप लोग. बुक चैप्टर में क्या होता है कि जैसे कॉल फॉर पेपर्स होता है वैसे ही कॉल फॉर बुक चैप्टर्स होता है. उसमें क्या होता है कि एक बुक रहेगी जो कि बहुत बड़े रिसर्चर ने प्रपोज किया होगा कि ठीक है मैं एक बुक निकाल रहा हूँ और मैं चाहता हूँ कि जो भी इस फील्ड के रिसर्चर्स हैं वो मुझे एक चैप्टर लिख कर दें. ठीक है, तो अगर आप वो चैप्टर दोगे, वो पेपर, अगर वो चैप्टर सेलेक्ट हो जाएगा, पब्लिश हो जाएगा, तो आपके नाम के अंदर एक बुक चैप्टर आ जाएगा. ठीक है, ये हो गया बुक चैप्टर की बात. अब होती है बुक की बात. बुक इन्वॉल्व्स अ लॉट ऑफ डेडिकेशन एंड अ लॉट ऑफ हार्ड वर्क. बुक अब ऐसा नहीं है कि अगर आप बुक, देखो ऐसा भी हो सकता है कि आप लोकल जर्नल्स के पास भी जाकर पब्लिश करा सकते हो. ठीक है, जो नॉर्मल जो लोकल जर्नल्स रहते हैं, आपकी वो बुक वर्ल्ड वाइड अवेलेबल नहीं रहेगी, नॉर्मल जो लोकल ऑडियंस है उनको अवेलेबल रह सकती है. अगर यू हैव एक्सपर्टीज इन दैट पर्टिकुलर फील्ड,
तो आप एक अच्छा कंटेंट प्रिपेयर कर सकते हो अराउंड 200-300 पेजेस का, और बुक पब्लिश कर सकते हो। लोकल पब्लिश कराओगे उसमें शायद प्लैगरिज्म की दिक्कत नहीं आती है। अगर आप चाहते हो कि वो बुक की वैल्यू हो, वो बुक बाहर के लोग भी पढ़ें, उस बुक से आपको और फ़ायदा भी मिले, तो यू शुड ऑलवेज गो फॉर अ पब्लिशिंग हाउस। जो बड़े बड़े पब्लिशिंग हाउस हैं, स्प्रिंजर जैसे मैंने आपको बताया, एल्सफेयर है, विले है, टेलर फ्रांसिस है, तो ये लोग बुक भी पब्लिश करते हैं, यू कैन गो फॉर दैट। तो इसमें ऐसा होता है कि आप लोग अपने आइडिया प्रपोज करते हो कि मेरी बुक में ये चीज़ें कवर होंगी, कुछ चैप्टर्स वो मांगते हैं स्टार्टिंग के लिए, ताकि वो जज कर सके कि बुक का लेवल क्या है आपका, तो उसके बेसिस पे दे जज योर बुक, और अगर उसको उनको अच्छा लगेगा तो यू कैन ईजिली पब्लिश योर बुक। Yes, sir. That's all for the questions. All right. Thank you so much. A very, very good afternoon to one and all present here. Myself, Harshita Srivastav. It gives me an immense pleasure to deliver the vote of thanks for this seminar to all the dignitaries assembled here. On behalf of everyone, I would like to thank Mr. Harshita Srivastav for giving his valuable time to us and for considering our queries and responding to them with such ease and calm. It was an informative, compelling, and a worthwhile experience. As he has been awarded with the Emerging Scientist 2020 title, it reminds me of a famous quote which says, "The reward of the young scientist is the emotional thrill of being the first person in the history of the world to see something or to understand something. Nothing can compare with that experience." Sir, your hard work, determination, and dedication towards your goal and career has motivated and intrigued us immensely. It was such an honor to have you between us. Also, I'm very thankful to Mr. Keshav Jha, sir, IIC president, and our academic dean, Dr. Neha Tyagi, ma'am, for this great initiative of Alumni Talk Series. And last but not the least, I would like to thank all the participants for joining us and being such a supportive audience. Thank you, everyone. Thank you so much, guys, for having me. Thank you so much. Best of luck for your future. Bye-bye. Okay, Harshit, that's a very nice content and very nice materials were delivered to by you. And I hope so all the students and all the faculty members which have gone through these contents and materials, it must be very helpful to those students and those faculties which is going to the further research in the futures or for further in their relevant fields. Very, very much thank you for Harshit. Very much thank you. Our also students can get the knowledge and make the contact with the Harshit at the LinkedIn. So maybe it may be very helpful to the students. Okay, thank you, Harshit, very much. Thank you so much. Thank you so much. Bye-bye. Thank you.